में दर्द है, वॉट इज दैट गॉट टू डू विद द इंटरनल ऑर्गन्स? बट यू विल बी सरप्राइज दैट वॉट यू सी एक्सटर्नली इज नॉट अ लोकलाइज पेन और एन इन्फ्लेमेशन. इट इज एक्चुअली सम मैलफंक्शन ऑफ सम ऑर्गन विच इज नॉट वर्किंग एट इट्स बेस्ट. तो आगे सुनते हैं कि क्या ऐसा चीज है जो एक्सटर्नली दिख रहा है पर एक्चुअली उसको को रिलेट कर सकते हैं अपने इंटरनल ऑर्गन से. नाउ आई लाइक टू इंट्रोड्यूस यू ऑल टू स्वामी राज विभू जी, अ रेयर कुंभक योगी. स्वामी राज विभू जी हैज बीन ट्रांसफॉर्मिंग लाइव्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पीपल हु हैव नॉट फाउंड एनी रिलीफ इवन आफ्टर इयर्स ऑफ यूजिंग एलोपैथिक मेडिसिन नॉट ओनली इन इंडिया but Europe and the US as well. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, BP, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer, jiska hum sabhi log jante hain, aaj tak koi ilaj nahi hai, aur aapko continuous medicine chalu rakhna hota hai lifelong. At Avisa Healing and Fitness, we are reviving a strong chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. A profound way of addressing the aspects of a human body. Who is this webinar for? Strange question, right? But it is true, this webinar is not for everybody. It's for people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. So reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtanga Chikitsa. As I said in the beginning, freedom from pain and medicine. So Swamiji will talk about the Ashta Sharir or the eight softwares in our body. In detail, you will be getting to know about it in Swamiji's video. So I'll just name the Ashta Sharir. What are those? Srishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti, and the Vikriti Sharir. So now when we talk about the neuromusculoskeletal problems, the main Sharir that we are concerned with is the Prakriti and the Vikriti Sharir. So by Prakriti, Prakriti means nature. Nature, the natural process of regeneration, jo ek human body mein hota hai, natural regeneration. Vikriti is exactly opposite, the degeneration. Now, when the imbalances happen, especially for a woman, once she enters the menopause stage, that is post 50 or mid 40s, the imbalances show up, that is the degeneration is faster than the regeneration, resulting in the knee pain, inflammation, and all other problems. So Ashtang Chikitsa can heal some of the common problems and chronic issues that Ashtang Chikitsa can heal are knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine related issues, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy, or the nerve issue. Ashtang Chikitsa can heal a number of chronic diseases, namely muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, Vicks spondylitis, carpal tunnel syndrome, ataxia,
Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease, dementia, glaucoma, vertigo, ankylosing spondylitis. इन डिजीजों का नाम काफी लोगों ने सुना होगा, काफी लोगों ने नहीं सुना होगा. So these are the current problems people are facing and increasing every year. These diseases are increasing and increasing. So let's hear from Swami Raj Vibhuji what he has to share with us about how to come out of our current problems. Thank you so much for listening to me patiently. I would request you to please jot down all your problems in the chat box and I will be sharing with you how we are going to continue with the webinar. Of course, you're going to now hear from Swami Raj Vibhuji in his recorded video how you can come out of your current problems, कैसे आपका शरीर में प्रॉब्लम शुरू होता है और काम करता है. After that, we'll have somebody live who was or is a current participant of Ashtang Chikitsa and how he or she has benefited by it. Of course, the program details. Last but not the least, Swami Raj Vibhuji himself will be joining us live to answer all your questions. So, देर ना करें, quickly write down all your problems along with your name and number. I myself will be taking up the questions. Of course, the time is limited, so we will try to take up as many questions as possible. Thank you so much. Namaste. Over to Anil ji to share the video. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, दे एक्चुअली क्रिएट एवरी मूवमेंट इन योर बॉडी. आपके शरीर में वही मूवमेंट क्रिएट करना है. सो आई टेक वन एग्जाम्पल एंड लेट्स गो अहेड अंडरस्टैंडिंग वाई प्रॉब्लम हैपन्स एंड वॉट इज द सोल्यूशन. मैं एक एग्जाम्पल से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. सो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जाम्पल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट? सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं? अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आई. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. People are getting into, still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे कॉमन चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So, the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा. उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. The doctor will still say there is a localized problem at the knee. वो करेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है,
If your liver gets impacted, there will be inflammation in the body. If your digestion is not proper, there will be inflammation in the body. Third thing, if there is an increased uric acid in your body, your kidney is not functioning properly, then also there will be inflammation. So, kya iska reason dhunda gaya aapke liye? Why this inflammation is happening? No. So, even if you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% जब तक लिवर का डैमेज नहीं होगा तब तक लिवर के टेस्ट में कुछ भी नहीं आने वाला. सो योर प्रॉब्लम विल रिमेन अनडायग्नोज. यूजुअली दिस डायग्नोसिस आर नॉट डन. तो इन्फ्लेमेशन क्यों है यहां पे आपके जॉइंट में? प्रॉब्लम क्यों? बिकॉज देर इज अ लिवर प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज अ किडनी प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज एन इश्यू विथ डाइजेशन. नाउ रचना जी सेड आफ्टर मेनोपॉज ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस is very common. Yes. What does it mean also? Aapka ghutna ke dard ka reason kya ho sakta hai? Hormone imbalance, isn't it? Another reason is hormone imbalance. Hormone imbalance hoga tab bhi aapke ghutne mein dard aayega, kamar mein dard aayega. Lower back pain and your knee pain can happen. So what are you doing to balance your hormones? There is no way. Koi tarika nahi hai. Now if the osteoporosis has happened, हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है इसके अंदर. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस बाय टेकिंग कैल्शियम? नॉट इवन अ सिंगल एग्जांपल, एक भी एग्जांपल नहीं है. रादर डू यू नो इफ यू टेक लॉन्ग टर्म कैल्शियम द चांसेस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर विल इंक्रीज बाय 200%. So, I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So, what we are talking about is, there are 8 major factors. 8 karan hain. Because of which one problem happens, jiski wajah se ek problem aati hai. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 karanon pe kaam karna padega. This is Ashtang Chikitsa. Now, in the last 50 years, pichle 50 saal, 100 saal tak ka aap le ja sakte hain. There is example for that. Nobody has come out of their issues. Ghutne aaj tak kisi ke theek nahi hua na. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा टू द एक्सट्रीम व्हाट द डॉक्टर विल से, डू अ नी रिप्लेसमेंट, अपने घुटने बदलवा लीजिए. सो व्हाट डज इट मीन? इट कैन नॉट बी ट्रीटेड अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न ट्रीटमेंट. इट कैन नॉट बी ट्रीटेड, ये ठीक हो ही नहीं सकता. सो आई वुड टेल यू टू रिमेंबर योर ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर. अपने दादा दादी नाना नानी को याद करें सर, क्या उनको इतनी एज में प्रॉब्लम थी? डिड दे हैव प्रॉब्लम एट दिस एज? नो. So why deterioration or the problem was not happening at that time to this scale? इस scale में उस समय problem हो ही नहीं रही थी. आज क्यों हो रही है? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. इसको मजबूत करने के लिए, strong करने के लिए हम कोई काम नहीं कर रहे. So let's start Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. जब मैं आपको बोलूंगा शरीर, in कुंभक पद्धति, in कुंभक कलाचार और आयुर्वेद कलाचार, in योगा कलाचार, there is nothing called as mind separately. It's always शरीर. Both body and mind complex is called as शरीर. मैं एक example दूं आपको. Let's take example. Open your mouth and try to think. अपना मुंह खोलिए और सोचने की कोशिश कीजिए. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा. And just a little bit, if you know how it works, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया,
तो एकदम से पकड़ लेते हैं, यू जस्ट कैच इट देन एंड देयर. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. सो इज योर एक्शन एंड योर माइंड डिफरेंट? इज योर बॉडी एंड माइंड डिफरेंट? नो, इट इज नॉट डिफरेंट. ये अलग नहीं. सो योर बॉडी एंड माइंड कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टेंटली स्ट्राइव्स टू लिव. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के. हाँ या ना? सो देर इज समथिंग कॉल्ड एज प्रकृति, न्यू सेलुलर फॉर्मेशन. नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं. एंड देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति. लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड, दे डाई. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं आफ्टर अ सर्टन टाइम पीरियड, सर्टन एज, दे वेयर ऑफ. दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति. राइट? ये दो चीज हमेशा चल रही है. देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. Now, I'm giving you another example. We will take examples so that you understand what I'm saying. बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये these are things you know already, but you are not paying attention to your body. आप ये चीज जानते ही हैं, मगर वहां पे ध्यान नहीं जा रहा आपका. So when there is a polluted area, you enter a polluted area. एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, what happens more, inhalation or exhalation? जरा सोचिए, please think about it, because your body is the primary responsibility. क्या करते हैं आप? ज्यादा इनहेल करते हैं, ज्यादा एक्सहेल करते हैं? ज्यादा सांस लेते हैं, छोड़ते हैं? ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते आप. योर बॉडी डजेंट वॉन्ट टू. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. You don't take in, you try to exhale more. If you get tired, अगर आप थक जाते हैं, what is tiredness? थकना क्या हुआ? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation. This is what you do. You do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, अगर holiday के लिए आप hill station में गए, what happens more, inhalation or exhalation? If you observe, you inhale more. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more, आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी. I'm just talking about humanity. I'm just saying it in that way. हमने क्या किया वातावरण का? खराब कर दिया. Do you think your body wants to inhale more or exhale more? It wants to inhale less and exhale more. So is construction happening more or destruction happening more? Lot of destruction, no construction. So आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. What kind of food you are eating? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? Genetically modified food, isn't it? Your body doesn't want to take it. लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता. Your body pukes it out also sometimes. वो बाहर निकालना चाहता, it doesn't want to take in. So regeneration will happen more or degeneration will happen more? Degeneration will happen more and correlated with the situation. इसीलिए आपके joints घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. Regeneration नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. So there is an imbalance of prakriti and vikriti. इसका balance होना चाहिए था, मगर ये balance नहीं हो पा रहा है. So ये दो का अगर आप balance नहीं बनाएंगे, there is no chance of recovery. So what are you doing to create a balance of these two things? You are not doing anything. तो आप ना treatment करेंगे नहीं तो होगा कैसे? First of all, so this is the first thing that we need to get to, a balance of prakriti and vikriti, a balance of regeneration and degeneration, and there is a method to do it.
इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, व्हाट यू डू, समबडी इज हिटिंग यू, कोई आपको मार रहा है, यू फील डैमेज ना, यू थिंक देर विल बी अ डैमेज, व्हाट डू यू डू, क्या करते हैं आप, सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को, यू होल्ड योर ब्रेथ इनटेंस योर बॉडी, इजंट इट, यस और नो, आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है, व्हाट एवर आई एम सेइंग यू नो इट ऑलरेडी. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, इफ यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी, देर आर सर्टेन सीन्स दैट यू डोंट वॉन्ट टू वॉच, देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पर. एक बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल क्लोज द आईज, सो यू होल्ड योर सेंसेस ऑल्सो टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को, कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस, यू होल्ड योर ब्रेथ. इफ देर इज अ बैड साउंड, यू क्लोज योर ईयर्स, आप नहीं सुनना चाहते इसको, यू होल्ड योर सेंसेस. सो होल्डिंग योर ब्रेथ, होल्डिंग योर सेंसेस इज कॉल्ड एज कुंभक, इसको नाम दे रहे हम. सो इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल्ड, इट इज द होल्ड ऑफ सेंसेस ऑल्सो. आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ऑल द फाइव सेंसेस, यू होल्ड द सेंसेस टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ. सो देयर इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग मोर प्रकृति एंड बैलेंस आउट द विकृति. यू कांट स्टॉप विकृति. देखियो, देखिए, आप डिजनरेशन स्टॉप नहीं कर सकते, दिस इज अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ लाइफ. यू विल एज, बट यू मस्ट एज ग्रेसफुली. ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति, there is a method to balance vikriti. Ashtanga chikitsa will give you that method to enhance prakriti and balance the vikriti. So then next thing, when there is a regeneration, koi nayi cheez paida ho rahi hai, so it will expand, isn't it, wo phailega. Ek shishu itna chota sa paida hota hai, there is a little infant which gets born and then the infant expands, isn't it. This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. Sahi tarike se santulit vistar. Isko kya kahenge? Santulit vistar. Suppose your one hand becomes long, the other hand remains short. Ek haath lamba ho gaya, ek haath chota reh gaya. Will you get joint problem in one of the shoulders? आपको एक shoulder में joint problem आएगी ना. So if you have one leg a little longer than the other leg, एक पांव ज्यादा लंबा है, दूसरा पांव थोड़ा छोटा है, so you will get knee pain in one leg. आपके एक पांव में knee pain होगा, you will get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned, you will get a problem, neuromusculoskeletal problem. Agar aapki ek muscles khich gaye because of uneven expansion, skin dheeli ho jati hai na, skin becomes flabby when there is an uneven expansion, you get stretch marks, isn't it. You know what is stretch mark, you get stretch mark because there is an uneven expansion. असंतुलित विस्तार अगर होता है तो भी आपकी बॉडी में प्रॉब्लम आ सकती है, एट मसल्स, एट जॉइंट्स, आपकी मांसपेशियों में प्रॉब्लम आ सकती है, मांसपेशियां फट सकती है, आपके जॉइंट में प्रॉब्लम आ सकती है ना, वहां पे. सो डिसअलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट. The way we are sitting, the way we are living our life, we don't even sit straight. Kitne log seedha baithte hain? You always take a backrest, isn't it? So there is always, there will be, if you don't use your body proportionately, there will be disalignment. Aur aapki joint problem disalignment ki wajah se bhi ho sakte. There are three basic disalignment that happens in the body. Teen basic disalignment hai. Nabhi, your navel can get disaligned, we call it dharan. Your chest can get disaligned, aapki chhati disalign ho sakti hai, that part is called as kaudi. And your legs can get disaligned, aapke jaanghe disaligned ho sakti hai, that is called as nale in the local terminology. Nabhi, kaudi, nale. Now
If your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na. Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of Kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? Aap kya kar rahe hain isko balance karne ke liye? So ek kaam kar rahe hain, let's see how do we balance. Hum balance kaise karte hain dekhen zara. Apne daaye haath ko pakad le, hold your right hand over the top and try to pull it, khichne ki koshish kare. Just pull on the left side, bayi taraf khichne ki koshish kare. When you pull, what do you do? Ye zor lagane ke liye aap kya karte hain? You hold your breath, yes or no? Saans roki aapne? Even if you have to align yourself, what is the basic key? Wo kunji kya hai? Wo chabi kya hai? It is kumbhak. It is holding your breath. So if you use breath hold in a particular manner, you can align the whole body. That is what we teach in Ashtang Chikitsa, how to align your body. And once your body is aligned, you will feel very light. Aapko halka mehsoos hoga. You lose excess of weight. जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा. So samkhya sharir, this is the second factor. Now again, if you have to align or samkhya, if you have to correct the samkhya, you have to use kumbhak. Now let's go. Let's go to the third part, pramana. Now one more thing in samkhya, what I want to actually tell you, that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest, agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment. Ek thoda committed atmosphere chahiye hota hai uske liye. That is why we teach it in the class. Hum class mein sikhate. Now the fourth aspect, pramana sharira, prakriti, vikriti, sankhya, pramana. Chauthe pe aage hum, pramana. Pramana means density. Iska matlab hota density, gurutva, bhar, density. Isi ko dhatu bhi kehte, we call it dhatu. There are different types of tissue in your body, isn't it? Aapke sharir mein alag alag tarike ke koshikaye hain. Like bone is very much dense. Haddi jo hai, wo bahut bhari hoti. Your muscles is less denser than your bone. आपकी जो मांसपेशियां है वो उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता. So there are different kinds of tissues. This is called as Sapta Dhatu. Seven different density tissue ki hai aapke sharir. There are seven different densities, tissue of different densities. Rasa, Rakta, Mansa, Medha, Asthi, Majja, Shukra. These are seven densities. Ye alag alag bhar ke tissues hain. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. Aapke andar jitne bhi organs hai, heart, liver, lungs, kidney, ye jitne bhi organs hai na, inko kaam karne ke liye, there is a density required. So we are losing on the density of our organ. Hamari organ weak ho rahi hai. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jyada hai. You will see more chronic disease are there. Organs are related disease. So how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. Aapko liver theek karna padega.
Is there a medicine to correct liver? No, there is no medicine to rejuvenate your organ. आज तक कोई दवाई नहीं बनी है आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए, आपके लंग्स को. देर इज नो मेडिसिन, देर के नॉट बी अ मेडिसिन. दवाई हो ही नहीं सकती है. सो यू विल हैव टू वर्क इंटरनली. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते हैं. यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? But people into sports and weight training and exercise, they also get diabetes, they also get heart attack. 40 साल के जवान जो है वो bodybuilders, वो heart attack आ रहा है. Exercise cannot rejuvenate your organ. Exercise से आपका heart strong नहीं होने वाला. So how will it happen? ये होगा कैसे? Should we do a little experiment? एक experiment करें. Now keep your left palm like this. अपने बाएं हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. Make a fist from the right hand. Keep your left palm like this and try to push your left palm very hard. Zor se dhakka dijiye apne baaye hatheli ko. Push kijiye. Zor se push kijiye. How do you create this strength of pushing? Ye jo shakti aap create kar rahe hain, jo strength paida kar rahe hain dhakka dene ka, kaise kar rahe hain? You are holding your breath. You are holding your breath behind. Karke dekhiye dobara. Again, do it. Do it again. See? Push it hard. You hold your breath. सांस रोकते आप, but सांस रोक के by holding the breath, where are you creating the trigger? वो trigger कहाँ? वो effort कहाँ create कर रहे हैं? यहाँ पे कर रहे हैं, effort बाहर कर रहे हैं. External effort डाल रहे हैं ना? You are making an external effort by holding your breath. You are making an external effort. So when you lift something, तो ये भार आप उठाते हैं. So how do you lift weight? Weight कैसे lift करते हैं? You hold your breath. You can't lift weight without holding your breath. You hold your breath and you, when you lift weight with the right hand, suppose कीजिए आप दाएं हाथ से weight उठा रहे हैं, the trigger goes to the right hand muscles. दाएं हाथ के muscle में trigger चला जाता है and this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता है ना, bodybuilding ऐसा ही होता है ना. This is what, how weight training and bodybuilding happens. Isn't it? So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. आप बाहरी दिशा नहीं दे रहे हैं. तो कहां जाएगा ये? Direction कहां जाएगा? Internally, your heart rate will increase. आपके heart beat तेज हो जाएगी ना? गर्मी लगने लग जाएगी शरीर. You start sweating after some time. पसीना आ जाएगा. Where did the trigger go? Inside. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai. Dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtanga Chikitsa. So how do you correct the pramana sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है? तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए. And there cannot be a medicine. उसको कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live.
सो दे ऑल वर्क टुगेदर. सो देर आर जंक्शंस, ऐसी जगह है जहां पे की मूवमेंट होती है. देर आर जंक्शंस, मसल एंड नर्व जंक्शन, मसल एंड बोन जंक्शन, टू बोन्स एंड देर इज अ जंक्शन. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा. इफ दिस जंक्शन पॉइंट इज ओके, लुब्रिकेटेड एंड फ्लेक्सिबल, यू कैन परफॉर्म बेटर. अगर ये जंक्शन पॉइंट ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से मूवमेंट कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक मूवमेंट ठीक से होगा, योर ऑर्गन फंक्शन विल हैपन प्रॉपरली. सो दीज आर कॉल्ड मर्मर्स. सो मर्मा नीड्स अ कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन. इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है. टू कीप इट फाइन वी नीड टू एक्चुअली कीप make them move in a particular way constantly. For example, I'm giving another example. If your marmas are not functioning properly, there are two kinds of circulatory movement in your body. Aapke sharir mein do tarike ka movement ka, blood circulation and lymph circulation. Aise maan ke chaliye, just think about it, there are tissues and cells. Aapki koshikaye hain. The waste product gets thrown out of their walls. Wo apne bahar apna waste chhod dete. And by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node. Angrezi mein unko lymph node kehte hain. All your joints are lymph node. Aap aise cut karte hain to awaaz aati hai na? If you just tense the joints, there will be a sound. Cut se awaaz aayegi na? Kya hua? Gases release. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. वो बिना movement के नहीं होगा. Blood circulation can happen without movement because there is a pumping organ. एक heart है जो blood circulation करवा रहा है. Lymph का कोई circulation नहीं करवा रहा. It will only happen by movement of the body. So if you move the body in a particular way, these toxins they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. Internal environment साफ बनेगा आपका, तभी there will be प्रकृति, न्यू सेल्युलर फॉर्म, बेटर सेल्युलर फॉर्मेशन. अगर वो एनवायरमेंट ठीक नहीं होगा तो रॉन्ग सेल्युलर फॉर्मेशन कॉल्ड, एंड दिस इज कॉल्ड एज कैंसर. गलत सेल बनते हैं तो कैंसर कहते हैं ना उसी को. सो बिकॉज ऑफ एन इंटरनल एनवायरमेंट कैंसर हैपन्स बिकॉज ऑफ अ कैंसरस एनवायरमेंट. और उसके लिए इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दैट, देन देर शुड बी कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन ऑफ मर्म. तो इसमें हम मर्म अष्टांग चिकित्सा में, देर इज अ पार्ट इन अष्टांग चिकित्सा, देर इज अ पार्ट कॉल्ड एज अंग न्यास एंड मर्म विन्यास, विच एक्चुअली वर्क्स अपॉन देर इज अ पर्टिकुलर मूवमेंट इन अ पर्टिकुलर वे विथ अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ ब्रीदिंग. इट्स अ पार्ट ऑफ अष्टांग चिकित्सा. नाउ गो अ लिटिल फर्दर. नाउ एवरीथिंग इज रेडी फॉर फंक्शनिंग ना, टिश्यूज, ऑर्गन, जॉइंट, मर्म, सब कुछ तैयार हो गया. नाउ यू फंक्शन, यू लिव योर लाइफ, यू डू मूवमेंट, यू डू फंक्शन, काम होता है ना. तो फंक्शन, देर आर थ्री थिंग्स विच आर अटैच टू फंक्शन. तीन चीजें हैं फंक्शन के साथ में जुड़ी, मटीरियल, एनर्जी एंड मूवमेंट. फंक्शन मीन्स थ्री थिंग्स, मटीरियल, एनर्जी एंड डायनामिज्म. इसी को कहते हैं कफ, पित्त, वात. दिस यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी. So everybody is educated. You know, at least you must have heard of these word called Vata Pitta Kapha. Most of the people do not know what it is. They try to make an idea. But material, energy and dynamism, Kapha, Pitta, Vata. Most of the problem is attributed to dynamism. वात दोष ज्यादातर प्रॉब्लम के साथ में जुड़ा हुआ है. सो व्हाट इज योर जॉइंट प्रॉब्लम, व्हाट इज इट कॉल्ड एज? वात दोष, राइट? मूवमेंट को आप कंट्रोल कैसे करते हैं? व्हाट इज वात? मूवमेंट. वात आल्सो क्रिएट्स पेन. सो मूवमेंट, हाउ डू यू कंट्रोल मूवमेंट?
इफ यू वॉन्ट टू मूव योर हैंड हाउ डू यू कंट्रोल द मूवमेंट. अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, हाउ डू यू कंट्रोल दिस मूवमेंट? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ इन अ पर्टिकुलर मैनर. अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए, यस और नो? यू कंट्रोल योर मूवमेंट बाय होल्डिंग योर ब्रेथ. विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ यू कैन नॉट कंट्रोल योर मूवमेंट. सो वात दोष से बाहर आना तो क्या करना पड़ेगा? If you want to come out of Vata Dosh, what you need to do is control your movement. Kumbhak karna padega ki nahi karna padega? There is no other way. If you apply joint pain relief sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you will get a joint pain relief. Temporary, it's really temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha, dosha sharir ko, if you want to correct the dosha, imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kaph balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure, rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So neuro problem, usually kehte hain neuro problem. Somebody was talking about So, what people were talking about? Spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as drop foot, neuropathy. है ना? ये चीज आपने सुना होगा. You must have heard of these things. So, neuropathy happens on, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem. There is neuro degeneration, degenerative disease, which the doctor will say it doesn't become fine. It doesn't. No, there is no solution for that. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 65 year old professor of Delhi University or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example. There was a marathon. There is a marathon runner. She's a lady. Ek lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhe padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak and in 3 months time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. Main kafi samay tak ab bol sakta hun jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak and they have come out of the problem of neuro origin. I'm talking about problems you are talking like Parkinson, paralysis and neuropathy.
You can actually revive, your whole nervous system can revive. Let's get to the second last part, or the seventh sharira. It is called as Garbha Sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word Garbha means a quality of environment, an environmental quality. So Garbha fundamentally is called as quality, and the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way of creating quality. So Garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking genetics. When you say Garbha Sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as Garbha Sharira. The Garbha Sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now been busted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say, or what is being said in the world today, can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bavajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity to aapko niche khichta hai na, gurutvakarshan aapko niche khichta hai. Aap lambe kyon ho jate hai? Ek ped upar kyon up jata hai? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? Aap zor laga rahe honge gravity ke viruddh. आप जानते भी नहीं है, यू डोंट इवन नो नोटिस, बट यू आर अप्लाइंग अ फोर्स अपोजिट टू ग्रेविटी. सपोज कीजिए आपके अंदर दिस फोर्स बिकम्स वीक इनसाइड यू, ग्रेविटी के अपोजिट फोर्स लगाना कमजोर हो गया, आपको कैसा फील होगा? हाउ विल यू फील इन योर बॉडी एंड माइंड? यू विल फील हैवी, पुल्ड बाय ग्रेविटी. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. विल नॉट फील लाइट. हाउ विल यू फील? हैवी. ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे हैवी फील करेंगे.
Where will the heaviness impact? ये heaviness कहां असर करेगा आपके? Joint पे? It will impact the joint? Yes or no? This heaviness is called as stress. STRESS. You talk about stress. But आपको मालूम नहीं है stress क्या है? You think situation creates stress? No. Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. आपकी क्षमता नहीं है अगर किसी सिचुएशन को हैंडल करने की, तब आपको उसमें स्ट्रेस होगा. सो आर यू डूइंग एनीथिंग टू इंक्रीज योर कैपेबिलिटी एंड द कैपेसिटी टू हैंडल सिचुएशन? नो, यू आर नॉट डूइंग इट. सो आई टॉक्ड अबाउट वन फोर्स, एक फोर्स के बारे में बात किया. द अपवर्ड फोर्स इज कॉल्ड उदाना. इन कुंभक कलाचार, इन कुंभक विज्ञान, वी कॉल इट उदाना. इसको हम उदान कहते हैं. Have you heard of this word udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, udan. This has come from the root udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organs function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? Aapke andar kaun sa force weak ho gaya jiski wajah se aap problem mein aa gaye? That is what we diagnose in prana shakti diagnosis. Yahi prana shakti diagnosis hai. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do prana shakti diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anganyasa. The second one is called as Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks, you learn this module of 3 steps. And then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you will not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap एक पेट्रोल की गाड़ी लेते हैं तो डीजल डालते हैं उसमें. वुड यू पुट डीजल इनटू अ पेट्रोल व्हीकल? नो, नॉट, नेवर. कॉमन सेंस, इट इज डिजाइन फॉर पेट्रोल. सो व्हेन योर बॉडी इज नॉट डिजाइन फॉर केमिकल मेडिसिन, वेयर डज दिस कॉमन सेंस गो? ये कॉमन सेंस कहां चला जाता है इस समय जब हम अपने शरीर को इस्तेमाल करते हैं? दैट इज वाई मोर मेडिसिन मोर डिजीज इन द लास्ट 50 ईयर्स. एनफ एग्जाम्पल, इजंट इट? सो you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta hai apne aap ko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta hai. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important, wherever you invest your time, money, फोकस, दैट थिंग ग्रोस. आपने दवाइयों पे इन्वेस्ट किया पिछले 50 सालों में, कितनी बढ़ गई, वो आपको रूल करने लग गए. आप हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए, जस्ट इन्वेस्ट इन हेल्थ एंड यू विल सी योर हेल्थ विल इंप्रूव. नॉट ओनली योर हेल्थ, द हेल्थ ऑफ नेक्स्ट जनरेशन विल इंप्रूव. सो इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट वी फोकस ऑन दिस ब्यूटिफुल सिस्टम दैट वी हैव बीन गिवन और गिफ्टेड विथ एंड transform our lives, make our lives better.
आई स्टॉप है, यहाँ पे मैं रुकूंगा. हाँ, सो द टीम विल टेक यू फॉरवर्ड, टीम आपको आगे बताएंगे. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू स्वामी जी पेशेंटली. I hope most of you all have got an insight on how the body works. Now I will be inviting our current participant. So just give me 2 minutes. Okay. So Ritu Kalra ma'am, can you, Rita Kalra ma'am. Rita Kalra ma'am, am I audible? Rita Kalra ma'am. Neha, has she joined in? Yes, she is joined. I have joined, okay, but okay. Unmute nahi ho raha tha. Okay. Thank you so much, ma'am, for joining us for today's webinar. So it's you could talk privilege. About your journey as to what was your state before you joined Ashtang and how it was after you completed your Ashtang Kriyas. Sabse pehle namaste. To everybody, everyone. मैंने अष्टांग जस्ट वैसे ही मोबाइल पे सर्फिंग करते करते ऐसे मैंने एक दिन देखा, मेरे को नी में बहुत पेन थी. It was absolutely unable to move. तो मैंने अष्टांग देखा with the positive mind. I joined the webinar and from the day that day I said I will join. I joined, I sincerely did my Kumbh, my Kriyas, and within 2 weeks, I was absolutely fine. If not say absolutely, 85% I was fine. And I'm doing it, doing all my Kriyas, my exercise sincerely, and I'm absolutely fine. I can climb my stairs, I can do all my work, I can walk, and more so my body was very dry. And after, just as Swamiji said ki is ghee peena hai, ye karna hai, I am doing everything till today, I am doing sincerely, and mereko koi dryness nahi hai is time pe, koi pain nahi hai. I am suffering from my autoimmune disorder, SLE and lupus, SLE and vasculitis and thyroid, and all are controlled, though I am taking medicines, but right now I cannot leave, but I'm fine, absolutely fine. And thanks to Ashtang, thanks to Swamiji, and the team is really good. They are very helpful. Whatever we ask, they reply. And I think everybody should join. Kumbhak is really real good. It works. Thank you so much. Thank you so much, Rita ma'am, for sharing your journey of Ashtang. So now we would shortly be sharing the program details. So just give me 2 minutes. I'll share the screen. Okay, let us know about the Ashtang Chikitsa online program details now. It's a guided program conducted online by trained Kumbhak mentors. So I must mention again, by trained Kumbhak mentors, because Kumbhak is a very, very powerful technique, and so not anybody can take these classes. So we have actually trained our Kumbhak mentors to cater to the participants who are suffering from different disorders. So program modules, M1, 21 days, M2, 21 days, M3, 21 days. So aapko lag raha hoga, kya hai ye M1, M2, M3. So further, we will describe what M1, M2 and M3 is all about. So program overview, 9+1, 10 weeks, 2 live classes, 1 learning main class and 1 mentoring practice class. तो आपको एक हफ्ते में 2 क्लास मिलता है, एक मेन क्लास है और एक प्रैक्टिस क्लास जो हमारे मेंटर आपको ओवरव्यू करते हैं.
Next steps, pay the program fee, webinar special price, fill participants onboarding form, login credentials for course access, start your classes with M1, M2, and M3. M1 module. अभी आते हैं कि M1 module में हम लोग कितने classes करने वाले. 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. 6 classes in M2 again, 3 learning, 3 mentoring, 21 days again. M3 module, 6 classes again, 3 learning, 3 mentoring. So total it comes to 63 days. Okay, so it's more than two months that you're going to be engaged in Ashtang Chikitsa. So total classes is 18 learning classes plus one customization class. Ek aapko customization class rehta hai. To customization class kya hai? Aap 9 hafte tak ek cheez seekhte ho. Uske baad aapka customized kumbhak diya jata hai. According to your problems, which is peculiar to you. Jo Swami ji diagnose karte hai, pran shakti diagnosis dwara. So total engagement is for 10 weeks. 10 hafte tak aap hamare saath engaged rehte hai in Ashtang Chikitsa. So batch 122 starts on 20th March 2023. Monday at 6 p.m. So mentor classes for module 1, mentor classes on Thursdays. Module 2, mentor classes on Fridays. Module 3, mentor classes on Saturdays. So what is the class experience like? Live sessions, mentors watch participants, written instructions, session recordings. What are the extras that we give you? Mental practices, unique diet perspective, knowledge like no other, simple detox. Yearly expenses, you'll be surprised to see that how much we are spending just to manage your disease, not to come out of your problems. Sirf aapko disease manage karne ke liye, aapke rojmarra ke zindagi ko chalane ke liye, aap kitne paise kharch kar rahe? Doctor fee, 6,000 to 12,000, again, differs from city to city. Physiotherapy, 12,000 to 30,000. Medicines, 15,000 to 30,000. So total of 33,000 to 72,000 per year. Of course, side effects, to poochiye hi mat. So side effects of allopathic treatment, which you are suffering from, that is, what should I say? We cannot even count in our expenses. It is like what is happening to your body after having those medicines. So before I share the program details, it is very important to know who this program is not for. जैसे हमने पहले बोला था, ये webinar किसके लिए नहीं है. उसी तरह ये program किसके लिए नहीं है. Not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow. ये तो आपको सिर्फ allopathic medicine ही दे सकता है. हमारे पास तो इसका कोई भी इलाज नहीं है कि कल आप ठीक हो जाएंगे. Not for those who are ready, not ready to work on their body. जैसा कि मैंने पहले ही कहा था, you have to take charge of your health, and nobody else can do that for you. It's not for those who cannot invest 80 to 90 minutes every day on themselves. Not for those who are impatient. Not for those who are looking for a treatment or just some tips. YouTube mein video dekh liya, Google kar liya, wo solution hamare paas nahi hai. So what all you get? Pran Shakti diagnosis for root cause determination. For example, if 4 people are suffering from knee pain, it is not necessary that one size fits all. Jaisa allopathic medicine mein aapko ek hi dawai denge, but hamare therapy mein hamare swami ji root cause diagnosis karte ki malfunction kis organ ka ho raha hai jiske liye aapke knee mein pain hai
इन्फ्लेमेशन है, तभी हम लोग उसकी दवा बनाते हैं, यानी कि कस्टमाइज कुंभक. वीकली वन इन क्लास ऑफ 60 to 90 minutes, यानी कि आपको 1 to 1.25 घंटा एक मेन क्लास का मिलता है. वीकली वन प्रैक्टिस क्लास ऑफ 60 to 90 minutes अगेन. ऑनलाइन कोर्स एक्सेस फॉर 6 months. Videos of all kriyas done in the class, written instructions in English and Hindi, private WhatsApp group to ask doubts, questions, 6 days. Monday to Saturday, we are available for you, the entire team, to answer your doubts and question in the private WhatsApp group. Individual participant progress tracking feedback. Therapy customization for each participant in the 10th week. Extended support for 30 days after the program is over. हम लोग आपको सपोर्ट करते हैं, आप प्रोग्राम खत्म हो जाता है उसके बाद भी 1 महीने तक आपको सपोर्ट मिलता है. So let's see in a gist what all we get. Pranshakti diagnosis for root cause determination. Weekly one main class of 60 to 90 minutes. Weekly one practice class of 60 to 90 minutes. Online course access for 6 months. Course dashboard videos and written instructions and all the kriyas done in the class. Private WhatsApp group to ask doubts and questions, 6 days. Individual participant progress tracking. Therapy customization for each participant in the 10th week. Extended support for 30 days after the program is over. Program fee for Ashtang Chikitsa, 14,500. So special webinar pricing, since you spent your time and energy to come to the webinar. So we give you a special webinar pricing. 6,500. Wow, that is valid till 18 March 2023, 12:30 p.m. 10 weeks program. So per class costs you 342 plus all the 10 benefits. So how to enroll? Aapko kuch bhi likhne ki zarurat nahi hai. Neha is going to post it in the chat and in your WhatsApp group as well, the webinar group. You'll get all the details. Pay the program fee, post the payment receipt in WhatsApp group, fill the participant onboarding form, join the class WhatsApp group, start attending classes to learn Ashtang Chikitsa. So payment methods, we have the payment link, we have the bank transfers, everything will be shared with you in your webinar group. Of course, the UPI code is also there. So let's come to talk about the team behind Ashtang Chikitsa. किसी भी थेरेपी को करने के लिए पार्टिसिपेंट्स को फुल सपोर्ट देने के लिए हमारा फ्रंट एंड बैक एंड टीम एंड द मेंटर्स, एवरीबडी इज रेडी टू गिव यू सपोर्ट. सो रचना श्रीमल बोथरा, दैट्स मी, प्रोग्राम डायरेक्टर, शालिनी भागवत द क्लास मैनेजर, Ashwini Kumar, Manager IT, Mentors, Ranjana Swain, R.D. Gupta, Soni Chabadia, Aruna Narayan, Neena Rai, Suruchi Goel, Arundhati Degaonkar, Meera Nambal, Sushma Rastogi, Kishore Kadam, Neha Upadhyay, our enrollment expert, Anil Chauhan, our WhatsApp admin, Himanshu Reddy, the technical back-end guy, Anita, the personal support guy who is always going to be in touch with you to know your problems and your progress through calls. So here I come to the end of my part of sharing the program details. Now, let me just check whether Swamiji has joined in or not. Just to say. Rachnaji, sorry to interrupt. Raminder ji ne join kiya hai. She is also sharing her experience. Okay. Raminder ji, you can
just spotlight him and then we can take it up. Hello. Hello. Thank you so much, Raminder ma'am, for joining us. Namaste. Namaste. Sat Sri Akal. Sab to pehle Swami Ji. Main Punjab to hai. ਮੈਂ ਸਾਇੰਸ ਮਿਸਟਰੈਸ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਲੈਸਡ ਫੀਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਨਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚਿਕਿਤਸਾ ਅਸ਼ਟਾਂਗ ਚਿਕਿਤਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦੇ ਹੋਏ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਹੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ ਡੀਜਨਰੇਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਏਜਿੰਗ ਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਪਾਈਨ ਈਚਿੰਗ ਡਾਈਜੈਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਔਰ ਮੈਂ ਸਰਚ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਮੇਰੀ ਫੁੱਲ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਰੈਜੂਵੀਨੇਟ ਕਰੇ ਬਟ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚਿਕਿਤਸਾ ਮਿਲੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਫੋਟੋ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਔਰ ਹੁਣ ਵਾਲੀ ਜੋ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈ ਉਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜਿਸ ਆ ਗਈਆਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜੋ ਕਸਟਮਾਈਜ਼ ਕਿਰਿਆ ਹੈ ਕੁੰਭਕ ਕਿਰਿਆ ਉਹ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਸਟਰ ਕੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਮੈਂਟਲੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਸਪਿਰਚੁਅਲੀ ਬਲੋਕੇਜਿਸ ਸੀਗੀਆਂ ਸਭ ਓਪਨ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਐਨਰਜੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰਾ ਐਨਰਜੀ ਲੈਵਲ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਉਹ ਅਪ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਰਕ ਪਲੇਸ ਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪਰਫੋਰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਘਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੁੰਭਕ ਕਿਰਿਆ ਜੋ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਟਸ ਬੇਸਡ ਅਪੋਨ ਗੋਡ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਜਨਰੇਟਰ ਓਪਰੇਟਰ ਐਂਡ ਡਿਸੋਲੂਸ਼ਨ ਔਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਐਨਰਜੀ ਗੁੱਡ ਐਨਰਜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੁੰਭਕ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਤੇ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਡਿਸੋਲਵ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਲਈ ਜੋ ਐਟਲੀਸਟ 45 minutes ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਿਰਿਆ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਥੈਂਕਫੁਲ ਹੈ ਅਵੀਸਾ ਔਰ ਅਸ਼ਟਾਂਗ ਚਿਕਿਤਸਾ ਤੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਤ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਮੈਂਟਰ ਬਣਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਰਮਿੰਦਰ ਮੈਮ ਫੋਰ ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ ਮੁਝੇ ਪੰਜਾਬੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਹੈ ਧੰਨਵਾਦ ਔਰ ਫਿਰ ਸਮਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਡਮ ਹਾਂ ਸਮਝ ਮੈਂ ਆਈ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਨੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ਜੁਆਇਨ ਕੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਓਕੇ So you all can write down your questions, participants. Swamiji will be joining us shortly. Yeah. Swamiji will be joining very soon. I just sent him a message. Okay. Swamiji has just joined us. So we'll just put him on spotlight. ਸਭ ਨੂੰ ਪੈਕੇਜ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਹੁਤ ਨੋਮੀਨਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਫੋਰ ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ ਟੁਨਾਈਟ ਸੋ ਆਈਲ ਜਸਟ ਟੇਕ ਅਪ ਦ ਕੁਐਸਚਨਸ ਵਿਜੇ ਚੌਧਰੀ ਸਰ ਟਾਕਸ ਅਬਾਊਟ ਸਿਵੀਅਰ ਬੈਕ ਪੇਨ ਇਨ ਦ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ Back pain. Now, back pain can happen because of many reasons. Sometimes when you are too much stressed, then also back pain happens. You know, when you are constipated, then also you'll see that back pain increases. What else? Back pain can also happen due to metabolic disorder. Metabolism theek nahi hai, liver गड़बड़ है तो भी हो जाएगा स्पेशली मेटाबॉलिक डिसऑर्डर आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट बिकॉज इन टूडेज टाइम पीपल आर गोइंग थ्रू मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स अ लॉट सो
डायबिटीज, व्हेन यू से डायबिटीज, डायबिटीज इज अ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर. व्हाट एल्स? थायराइड इज अ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर. इवन हार्ट डिजीज एक्चुअली स्टार्ट्स फ्रॉम अ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर. नाउ metabolic disorder in today's time is happening mostly due to medicine intake. तो थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है, क्योंकि आप लोग समझदार हैं तो आप लोग बहुत जल्दी समझ जाएंगे. So आपका शरीर कैसे बना हुआ है? How is the body made to respond to a particular stimulus, isn't it? आप कुछ अगर देंगे तो वो रिस्पॉन्ड करेगा ना. कार्बोहाइड्रेट देंगे तो इंसुलिन आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? कार्बोहाइड्रेट देंगे तो इंसुलिन आना चाहिए. हाँ, प्रोटीन देंगे तो थायरोक्सिन आना चाहिए, ठीक है ना. इसके रिस्पॉन्ड के लिए ये द बॉडी हैज टू रिस्पॉन्ड टू एनीथिंग विच इज अ नेचुरल स्टिमुलस, नेचुरल ट्रिगर होगा, उसके लिए रिस्पॉन्ड करेगा. अगर सपोज करो आपने कोई केमिकल डाल दिया तो हाउ डू यू थिंक द बॉडी शुड रिस्पॉन्ड? अगर आपने कोई केमिकल डाल दिया तो आपको क्या लगता है हाउ द बॉडी शुड रिस्पॉन्ड? कंफ्यूज होगा. तो हम क्या कर रहे हैं, छोटे से बच्चे को भी वैक्सीनेशन के नाम पे और इम्यूनाइजेशन के नाम पे कितने सारे 24-25 टीके लगाए जाते हैं, ड्रॉप्स डाला जाता है. सो यू आर पुटिंग ऑल दोस इन केमिकल मीडियम. तो आप केमिकल डालते हो तो बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करेगा उसको पता नहीं. वो हमेशा केमिकल को थ्रेट ट्रीट करता है. कैसा ट्रीट करता है? कुछ नुकसान करेगा तो वो आपको क्या करेगा, बॉडी उस केमिकल को निकालने की कोशिश करेगा. ज्यादातर वो 98-99% बाहर फेंक देता. तो आप 500 मिलीग्राम का पैरासिटामोल खाते हैं ना, 500 मिलीग्राम, तो 498 जो है आपका बॉडी बाहर फेंक देता है. 2 मिलीग्राम लोड के कारण घुस जाता है आपके शरीर में. तो आपने जबरदस्ती किया कि नहीं अपने बॉडी के साथ में, है ना, जबरदस्ती किया. इसी को आप ट्रीटमेंट बोलते हैं. तो जबरदस्ती करके कोई रिसेप्टर को बाइंड कर दिया, कुछ प्रॉब्लम कर दी. और आज के टाइम पे आप अगर आप देखें तो आपके कोई चीज मसल बिल्डअप में, मसल बनने में, बोन्स, बोन की डेंसिटी क्रिएट करने में एक चीज होती है, वो होती है प्रोस्टाग्लैंडिन कॉम्प्लेक्स होता है, उसकी जरूरत होती है. और आपके दर्द की दवाई खाई होगी आपने, पेन किलर खाया होगा ना जिंदगी में, पता नहीं कितना खाया होगा. अच्छा, बुखार के लिए पैरासिटामोल खाया होगा ना, है ना. हार्ट डिजीज होगा तो एस्प्रिन तो रोज खिलाना है. तो ऐसे ही चीजें आप बच्चे को भी देते ना, ये प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर. अब बताओ अगर आप आगे चल के आपको मसल का, नर्व का या बोन का इश्यू होता है तो वो तो आपने क्रिएट किया. जो मसल बोन ये सब चीजें बनाता है प्रोस्टाग्लैंडिन, इसमें हेल्प करता है, वो आपने उसको रोक दिया. तो कई बारी क्या होगा कि एक जगह पे मसल की डेंसिटी कम है. जो स्केलेटल मसल्स है ना बोन के साथ में जुड़े हुए, वो कम हो गए. तो वो जमीन पे रखते ही लोअर बैक पेन होता है कई लोगों को. जमीन पे बैठते ही जरा टिकाएंगे लोअर बैक पेन, क्योंकि वहां पे मसल ही नहीं बचे. तो आपके मसल में ड्राइनेस आ रहा है, आपके मसल्स में कंट्रोल नहीं है, क्योंकि नर्वस सिस्टम जो बीच में से जा रही थी वो मसल्स ड्राई हो रहे, सूख रहे, तो दबा रहे हैं उसको, तो लगातार टिंगलिंग पेन होता है ना. रीजनरेशन कम होता है, आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा तो रीजनरेशन नहीं होगा बॉडी में, ठीक है. एक तरीका मेटाबॉलिज्म का बता दिया. और क्या लोअर बैक पेन में और किस वजह से हो सकता? तो ये चीज मैं स्लिप डिस्क के लिए भी बता रहा हूँ, जिनका स्पाइन कमजोर है उसके लिए भी बता रहा हूँ, सर्वाइकल के लिए भी बता रहा हूँ, है ना. ये सारे केसेस इसी के अंदर आ जाते हैं. तो आप एक रस्सी लो और वो चपटे पत्थर होते हैं ना, गोल गोल बहुत ब्यूटीफुल पत्थर होते हैं चपटे, उसको ड्रिल करके उस रस्सी में डाल दो 33, तो ये स्पाइन बन गया, ये आपकी रीढ़ की हड्डी बन गई ना. अब रीढ़ की हड्डी को सीधा रखना तो क्या करना पड़ेगा आपको, कौन सी दवाई देनी पड़ेगी उसको? नहीं, उससे नहीं होता, आपको रस्सी को खींचना पड़ेगा,
रस्सी को खींचना पड़ेगा, रस्सी खींचेंगे, ये टेंशन अगर आपके अंदर है, ये जान अगर है, तो आपकी रीढ़ की हड्डी एकदम परफेक्टली अलाइन रहेगी। जहां रस्सी को ढीला छोड़ा आपने, स्लिप डिस्क होगा, वो जो आपस में पत्थर टकराएंगे, हड्डियां टकराएंगी और वहां पे प्रॉब्लम होगी, इन्फ्लेमेशन होगा, घिसावट होगी, इस तरीके की चीज होगी। तो ये जो स्ट्रेंथ है ना, ये जो आपका स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ कहते हैं इसको, इसको एक अलग नाम से हम बोलते हैं, इसको कहते हैं व्यान, व्यान शक्ति। और ये शक्ति कमजोर हो रही है सभी की, व्यान शक्ति कमजोर हो रही है सभी की। क्यों कमजोर हो रही है? इसके लिए एनवायरमेंटल रीजन, मेडिसिन जो आप खा रहे और फूड जो खा रहे हैं, ये तीन चीजें मेजरली रिस्पॉन्सिबल। एनवायरमेंट खराब कर दिया आपने, हम सभी ने कर दिया, जो भोजन खा रहे हैं कैसा खा रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड हाइब्रिड इनऑर्गेनिक प्रोसेस्ड, और साथ में क्या ले रहे हैं, मेडिसिन, जिसको हम ट्रीटमेंट बोलते हैं। मेडिसिन को ट्रीटमेंट नहीं होता, मगर किसी का धंधा करवाने के लिए आपको दिया जा रहा है, आप उसी में फंसे हुए। तो मेडिसिन से कोई कभी शरीर ठीक नहीं होगा। मुझे बता दीजिए कौन सा इंसान मेडिसिन खा के डायबिटीज से ठीक हो गया, कौन सा बता दीजिए, एक एग्जांपल दे दो दुनिया में, एक एग्जांपल दो। ब्लड प्रेशर किसका ठीक हो गया दवाई खा के, और वो किसने दवाई लेनी छोड़ दी फिर बिल्कुल ठीक हो गया। मैं शरीर के ठीक होने की बात कर रहा हूं, जबरदस्ती आप कुछ नंबर मैनेज कर रहे हो तो उसकी बात नहीं कर रहा। दवाई खा के किसका थायराइड ठीक हो गया, दवाई खा के किसका थायराइड ठीक हो, तो मेडिसिन तो ट्रीटमेंट करती नहीं। और वो साफ साफ बोलते भी हैं कि नहीं जी ठीक, हम तो ठीक, मतलब वो कहते हैं कि ठीक नहीं होगा, मगर आप फिल इन द ब्लैंक्स नहीं भरते वहां, वो कहते हैं ठीक नहीं होगा, इतना ही छोड़ देते हैं, आपको भरना चाहिए ठीक नहीं होगा दवाई से, आप फिल इन द ब्लैंक्स नहीं भरते। तो दवाई से तो ठीक नहीं होता कोई भी, इसलिए मैं कह रहा हूं दवाई से तो ठीक नहीं होता, मगर फिर भी वही जाते हैं, जो बोलते हैं दवाई से ठीक नहीं होगा उन्हीं के पास जाते हैं वापस। हाँ, आप लोग भारतीय हैं कि नहीं है, आप लोग, आपके पूर्वज बहुत समझदार थे, तो आप में भी इंटेलिजेंस अभी भी बाकी है, हालांकि आपको पढ़ा लिखा दिया गया कुछ भी। अब देखिए मैं कैसे पढ़ा लिखा दिया गया, ये आपको समझना चाहिए। आप कोर्स ज्वाइन करो नहीं करो, आप लाइफ में क्या करते हो आपकी जिम्मेदारी, आपकी फ्रीडम, लेकिन पहले ठीक से समझ जाइए, उसके बाद आप जो डिसीजन लेना चाहें लें। कितने लोगों को मालूम है कि हार्ट ब्लड को पंप करता है यहाँ पे, कितने लोगों को मालूम, कितने लोगों को पढ़ाया गया, यानी आपने पढ़ाई है ना, आपने देखा तो है, कितने लोगों को पढ़ाया गया कि हार्ट ब्लड को पंप करता है, सबको मालूम है ना, जानबूझ के हाथ नहीं उठा रहे हाथ तो उठाओ क्या आपको मालूम है कि आप हार्ट, आपका हार्ट ब्लड को पंप नहीं करता कितने लोगों को मालूम है कि ब्लड का प्रेशर होता है, ब्लड प्रेशर होता है, कितने लोगों को मालूम है? ये मैं किसकी बात बता रहा हूं, ये कटिंग एज मॉडर्न रिसर्च की बात बता रहा हूं, ब्लड का कोई प्रेशर नहीं होता, ब्लड का कोई प्रेशर नहीं होता, आपके टिश्यू का प्रेशर होता, जिसको हम व्यान कहते हैं। अभी व्यान बोला ना मैंने, कुछ क्या बोला, व्यान बोला, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ को हम व्यान कहते हैं, व्यान शक्ति। अगर आप व्यान को ठीक कर दो, ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा, हमारा ब्लड प्रेशर के प्रोग्राम में ऐसे ही करते हैं। तो अगर आपका व्यान शक्ति ठीक नहीं है, तो आपकी रीढ़ की हड्डी कैसे स्ट्रक्चर को मेंटेन करेगी, ये बताइए। दवाई खिला दो रीढ़ की हड्डी को कुछ भी, वो और कमजोर हो जाएगी। तो कहने का मतलब ये कि आप जो आइडिया लगा रहे हो वही गलत है बेसिकली। तो मैं इसको बड़े आसान शब्दों में कहता हूं, आप फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए हो, बुद्धिमान होने के बावजूद आप पड़ गए हो फिरंगियों के चक्कर में, तो ऐसे तो आपको आराम नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। लेट्स डू एन एक्सपेरिमेंट। शरीर ये शक्ति कैसे क्रिएट करता है, सभी करेंगे एक्सपेरिमेंट साथ में, ताकि आपको पता चले आपको जो डिसीजन लेना है वो आपकी जिम्मेदारी, हम केवल बताएंगे आपको, ठीक है। उंगलियों को फंसा लीजिए, जरा खींचिए, जोर लगाइए। ये जोर कैसे लगा रहे हैं, पीछे देखो, सांस रोक रहे हो कि नहीं रोक रहे हैं। अच्छा, पुश करके देखते हैं, जरा जोर लगाते हैं, पुश करते हैं, है ना, एक हथेली को दूसरे मुट्ठी से पुश करें, धक्का दें, जोर लगाएं,
देखो सांस रोकते हो, सांस रोक रहे हैं, वेट कैसे उठाते हैं, बिना सांस रोके नहीं उठा सकते, वॉकिंग जॉगिंग योगा जुम्बा एरोबिक्स सीढ़ियां चढ़ना, अलग अलग अनुपात में सांस रोकते हो तब कोई काम कर पाते हैं। तो आप कितना एफर्ट लगा पा रहे हो किस पे डिपेंड करता है, आप किसी हाथ से रीढ़ की हड्डी में जान नहीं है, जान का मतलब क्या है, हाथ में जान नहीं है, काम नहीं कर पा रहे, जान का मतलब क्या है, आपकी सांस रोकने की क्षमता, स्ट्रेंथ का मतलब क्या है, योर ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी, ठीक है, शरीर से कोई काम नहीं कर पाएंगे बिना सांस, अगर कोई कहीं पे भी पांव से हाथ से रीढ़ की हड्डी कहीं पे भी जॉइंट से अगर आप एक काम नहीं कर पा रहे इसका मतलब क्या चीज कमजोर हो गई, आपकी सांस रोकने की क्षमता कमजोर हो गई, सीधी सी बात। हाँ आगे चलते हैं, उल्टी कर किया है आपने, छींक मारी है, छींक मारी है, सबने मारी होगी, सांस रुकती है कि नहीं, पहले उल्टी किया आपने, सांस रुकती है कि नहीं, बावल को साफ करना है ना, पेट साफ करना है, नहीं हो रहा, थोड़ा सांस रोकते हैं, पुश करते हैं, हाँ या ना, कोई डरा दे, मूवी देख रहे हैं कोई डरावनी मूवी, डर गए, क्या किया आपने, डरते टाइम पे सांस रोक ली, या कोई मुट्ठी से आपको मुक्के से मार रहा, कैसे बचाओगे, सांस रोक लोगे, बॉडी को टाइट कर लोगे, हाँ या ना, एक टांग पे खड़े होके देखिए कैसे बैलेंस करेंगे, सांस रोक के चक्कर आ रहे हैं तो बैलेंस कैसे करते हैं, सांस रोक लेते हैं, ठीक है, किसी को आप बोलें कि आपको धक्का दे, आप सीधा खड़े हो जाइए, दोनों पांव अभी नहीं करना, फुर्सत में करना, दोनों पांव को जोड़ के खड़े हो जाएं, अपने पति पत्नी बच्चों को बोले कि आपको धक्का दे गिराए, आप एक जगह टिके कैसे रहेंगे, सांस रोक के कि नहीं, ये आपका इम्यूनिटी है, जल्दी गिर जाएंगे इसका मतलब सांस रोकने की क्षमता कम है, इम्यूनिटी कम है, बीमारी से लड़ने की क्षमता कम है, नहीं गिरेंगे जल्दी, स्ट्रांग है इम्यूनिटी, तो शरीर के अंदर भी काम कैसे होता है, सांस रोक के, उसके इसके बगैर आप कर ही नहीं सकते, तो अगर कोई फंक्शन कमजोर हो गया तो उसको कैसे ठीक करेंगे, अब मैं आपको और टेक्निकल होकर बता रहा हूं, ये देखिए सब सब सबको समझ में आ रहा है कि नहीं, यार मैंने कुछ भी ऐसा नहीं बोला जो आपके एक्सपीरियंस में नहीं है, जो आपके एक्सपीरियंस में नहीं है वो गलत है, जो आपके एक्सपीरियंस में है वो सही है, ये बात पहले फिक्स कर लीजिए, किताब में यूट्यूब में गूगल में कुछ भी पढ़ा देते हैं जो आपके एक्सपीरियंस में नहीं है वो गलत है, जो आपके एक्सपीरियंस में है वो सही है, इस बात पे आ जाइए। अच्छा लिवर को ठीक करना कैसे करेंगे, लिवर मेटाबॉलिज्म का पहला स्टेप है, मेटाबॉलिज्म 6 लेवल पे होता है, 7 तरीके के टिश्यू बनते हैं, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र। एक और बात बोलूं, लोअर बैक पेन को और मैं आगे टेक्निकली बोलूं तो आपके बोन के अंदर जो बोन मैरो होता है ना वहां पे अगर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, ठीक काम नहीं होता तो भी लोअर बैक में पेन होता है, ठीक है, अभी वो इतना लेकिन आगे नहीं जाएंगे, थोड़ा पीछे रहेंगे ताकि आपको समझ में आए। लिवर पहला स्टेप मेटाबॉलिज्म का, आपको 6 बल चाहिए, 6 लेवल पे मेटाबॉलिज्म होता है, देह बल दोष बल धातु बल अग्नि बल मनोबल ओजस बल, ये मैंने केवल नाम के लिए बता दिया ज्ञान झाड़ने के लिए, मगर क्या है ये आपके एक्सपीरियंस में नहीं है, हम वो बात करेंगे जो आपके एक्सपीरियंस में होगा और उसी से थेरेपी करेंगे। लिवर खराब है किसी का, लिवर सिरोसिस हो रहा है या फिर हेपेटाइटिस है, ये लिवर वीक है किसी भी तरीके से, आप जरा उसके सांसों को सुनने की कोशिश करें, उसकी इनहेलेशन छोटी होगी एक्सहेलेशन लंबी होगी, ठीक है। दूसरी चीज किडनी खराब है किसी का, किडनी का इशू है, डायलिसिस होता है, जरा उसके सांस सुनने की कोशिश करें, इनहेलेशन लंबा होगा एक्सहेलेशन छोटा होगा, यानी शरीर क्या कर रहा है उसको ठीक करने की कोशिश कर रहा है मगर हम करने नहीं देते। बुखार होता है ना, कभी भी वायरस इंफेक्शन वायरल इंफेक्शन हुआ, कोरोना हुआ, तो क्या हुआ, बुखार हुआ ना, पहले शरीर कैसे ठीक करता है, गर्मी बढ़ा के शरीर में बुखार ला देगा, उससे मार देगा वायरस को, मगर हम क्या करेंगे, पैरासिटामोल डोलो क्लोरोसिन खा के बुखार को बढ़ने नहीं देंगे। उल्टी आती है उल्टी बंद कर देते हैं ना, उल्टी बंद करने की दवाई खा लेते हैं,
ऑनलाइन सेट्रॉन ऐसा कुछ, दस्त आती है दस्त बंद करने की दवाई खा देते हैं, शरीर को सफाई नहीं करने देते, दर्द होता है शरीर बताता है कि कुछ प्रॉब्लम है, आप प्रॉब्लम ठीक नहीं करते हो, दर्द को ही मार देते हो। कोई इंसान जो आपको खतरे की बता रहा है कि खतरा है, उस इंसान को मार देते हो, खतरे को आप हैंडल नहीं करते, इसको आप ट्रीटमेंट बोलते हैं, अपने शरीर को टॉर्चर करने को आप ट्रीटमेंट बोलते हैं। तो मुझे बताइए अगर मैं सही बोल रहा हूं तो बीमारी बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है, क्या कोरिलेट कर पा रहे हैं, दुनिया में बढ़ रही है बीमारी? 100 साल पहले कितने को डायबिटीज थी, थायराइड था, हार्ट डिजीज था, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर था, कितने को था? अपनी दादी नानी दादा नाना याद है, उनका शरीर आपसे ज्यादा अच्छा था खराब था? उनके बॉडी में ज्यादा स्ट्रेंथ थी कम थी? वो ज्यादा काम कर पाते थे कम काम कर पाते थे? वो ज्यादा खुश थे आप ज्यादा खुश? कितनी सारी बातें कर सकते हैं हम, ये केवल आपको ऑब्जर्व ही तो करना है। तो दुनिया में सारी बीमारियां बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही? तो आप जब बॉडी को टॉर्चर करने लगेंगे फिर कहेंगे ये तो ट्रीटमेंट, ये साइंस है, उसको भी साइंस का ठप्पा लगा दिया, तब तो गड़बड़ी होगी और फंडामेंटल्स ही गलत है। तो वापस से एक बात बोलूंगा, आप फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए, तो आपके एक्सपीरियंस में जो है उसको समझेंगे। तो ट्रीटमेंट कैसे होगा, अब मैंने इसको मॉड्यूल बना दिया, लीवर को ठीक करना है तो कैसे करना है, 1 यूनिट 5 सेकेंड, 5 सेकेंड, 1 यूनिट इनहेलेशन, 1 यूनिट होल्ड, 4 यूनिट एक्सहेलेशन, लीवर ठीक होना शुरू होगा। 4 यूनिट इनहेलेशन, 2 यूनिट होल्ड, 1 यूनिट एक्सहेलेशन, किडनी ठीक होना चालू होगा। थोड़ा सा और बताया आपको, लेकिन क्या लीवर को, अकेले लीवर को ठीक करके काम चल जाएगा? क्या लीवर और हार्ट आपस में साथ में नहीं जुड़े हुए? क्या बिना हार्ट के लीवर काम कर पाएगा? क्या बिना किडनी के हार्ट काम कर पाएगा? तो यानी अगर सभी चीजों पर असर है तो उनको भी देखना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इसीलिए आपका प्राण शक्ति डायग्नोसिस करते हैं। ये दुनिया में अपने तरीके का इकलौता डायग्नोसिस है और इसकी वजह से जो हम ट्रीटमेंट करते हैं उसमें कभी कभी लोग कहते हैं तो चमत्कार हो गया, मगर चमत्कार नहीं होता, ये आपके शरीर की ही शक्ति। तो प्राण शक्ति डायग्नोसिस में आपके ब्रेथ के साथ में एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं, आपको थोड़ा मूवमेंट बॉडी मूवमेंट के साथ में एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं, और फिर हमें हम उसको एनालाइज करते हैं, एनालिसिस करते हैं, उसका पता लगाते हैं कि आपके शरीर में कौन सा एस्पेक्ट, कौन सी शक्ति, कौन सा ऑर्गन वीक हो गया, शुरुआत हुआ जहां से, बाकी उसके बाद सब पे असर आने लग गया, फिर आपके मॉड्यूल को उसी हिसाब से हम कस्टमाइज कर देते हैं। लेकिन इस मॉड्यूल के अंदर सभी एस्पेक्ट, बॉडी के हर एक एस्पेक्ट को एड्रेस किया जाता है। जैसे मैंने व्यायाम शुरुआत में बताया था, तो हम 3 चीजें आपको सिखाते हैं, अंग न्यास, फिर मर्म विन्यास या हठ विन्यास, और तीसरा जो है कुंभक थेरेपी। कुंभक थेरेपी में 3 चीजें सिखाते हैं, लास्ट वाला पार्ट क्या, व्यान क्रिया कुंभक, यानी आपके शरीर की स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी को तो हम वैसे ही बढ़ा रहे हैं इस मॉड्यूल के जरिए। आपके प्रॉब्लम एरिया को भी एड्रेस करेंगे और होलिस्टिकली भी आपके शरीर को एड्रेस करेंगे। इस वक्त आपको आपका शरीर बचा सकता है और कोई चीज नहीं बचा सकती। अगर आप कुंभक करते रहेंगे तो आप इंश्योर कर सकते हैं कि यू डोंट गो फर्दर इनटू एनी मोर ट्रबल, ज्यादा और परेशानी में ना जाएं, और आगे और ज्यादा बीमारी बढ़ने की जगह एक एक करके आपकी सारी बीमारी ठीक होने की तरफ में जाए। तो आपको दवाइयां जो हैं वो धकेल रही हैं एक बहुत बुरी स्थिति में, दवाई मैनेज करती है ट्रीटमेंट नहीं करती। मैनेज इमरजेंसी में किया जा सकता है, थोड़े समय के लिए किया जा सकता है, हफ्ता 2 हफ्ता आप मैनेज कर सकते हो किसी चीज को, मगर ट्रीटमेंट तो आपको करना ही पड़ेगा। मेटाबॉलिज्म ठीक कोई दवाई नहीं करती, रीजनरेशन कोई दवाई नहीं कराएगी, अगर कराएगी तो गलत तरीके से कराएगी, कैंसर क्रिएट कर देगी। तो ये आपको सोचना है कि आप शरीर को मौका देना चाहते हैं अपने आप को ठीक करने के लिए या उसको टॉर्चर करना चाहते हैं, पहली बात। दूसरी बात, आप अपने शरीर का रिकवरी स्ट्रेंथ को मजबूत करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, आप अपनी इम्यूनिटी को मजबूत करना चाहते हैं कि नहीं, वो कुंभक के बगैर नहीं हो सकता। आप अपने ऑर्गन को रिज्यूनेट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, आपको डिसाइड करना है, वो कुंभक के बगैर नहीं होगा। कुंभक आपके ही शरीर की स्ट्रेंथ क्रिएटिंग मैकेनिज्म तरीका है। अगर आप जेनेटिक्स को भी ठीक करना चाहते हैं तो कुंभक एक एपिजेनेटिक ट्रिगर है।
तो आपका जेनेटिक्स भी बदल सकता है, जो कि कटिंग एज मॉडर्न साइंस भी कहने लगा है. 99% ऑफ जेनेटिक्स कैन बी चेंज एंड दे आर टर्मिंग इट एज एपिजेनेटिक्स. और कुंभक जो है वो एपिजेनेटिक ट्री. कहने का मतलब 100 बात की एक बात, आपका शरीर ही आपका वैद्य है, यही ठीक करेगा आपको. तो इसको, इसकी रिकवरी स्ट्रेंथ यानी इसको ठीक करने का जो इसका शक्ति है उसको बढ़ा दीजिए और आप ठीक हो जाएंगे. इसके अलावा कोई चारा नहीं. नेक्स्ट क्वेश्चन. दीपा मैम राइट्स अबाउट नी पेन, ऑस्टियोआर्थराइटिस एंड लिगामेंट टेयर, स्लिप डिस्क L5S1. स्लिप डिस्क वगैरह मैंने बता दिया. लिगामेंट टेयर तब होगा जब वो लिगामेंट वीक हो जाएगा, तो जल्दी वो खींचेगा. दूसरी बात नी पेन, नी पेन का सीधा सीधा जुड़ाव जो है वो आपके मेटाबॉलिज्म से है, जो मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ. लिवर यानी आपका, आपकी जठराग्नि या गारेपत्त अग्नि, ओवरऑल हम कहते हैं अगर गारेपत्त अग्नि कमजोर होगी तो नी पेन तो आएगा ही आएगा. अच्छा, इसको दूसरे तरीके से भी दे सकते हैं, इसको कहते हैं वायु दोष. आपके शरीर में वायु दोष है, आयुर्वेदिक वैदिक टर्म्स में बात कर रहा हूं, वायु दोष है तो नी पेन आएगा, ठीक है ना. अच्छा, इसको और किस तरीके से मैं समझाऊं ताकि आपको एकदम से पता लग जाए, ओ मेरा तो ये वीक है, इसको स्ट्रॉन्ग कर देंगे तो मेरा नी पेन ठीक हो सकता. एक और बात मैं बताऊं, नी पेन अगर बहुत खराब कर दिया आपने दर्द की दवाई खा खा के और उसको बिना एड्रेस के 20-30 साल से अगर नी पेन है तो देखिए वो कम हो जाएगा, मगर वो जाएगा नहीं, क्योंकि आपने इतना खराब कर दिया कि वो जाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा. आपको 10-15 साल और लगाने पड़ेंगे, मगर वो सबके लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा. तो कहने का मतलब ये कि नी पेन एक सिंपल वात रोग कहते हैं, वात दोष कहते हैं, गारेपत्त अग्नि कमजोर होती है तो नी पेन होता, एक सिंपल टर्म से बात कर रहा हूं. लेकिन आपके एक्सपीरियंस में क्या, अब मैं जरा ध्यान से बता रहा हूं, उसको सुनिए, आप खुद एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं कि आगे चल के नी पेन आपको होगा कि नहीं. देखो, इनहेल करने के बाद में जैसे 5 सेकंड का अगर आपने इनहेल किया तो आप उसे 4 गुना रोक लो, 4 गुना रोक लो, और उसके बाद 2 गुना यानी 10 सेकंड का एक्सहेल करने की कोशिश करो. अगर आप नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो आपको वात दोष आपके बॉडी में है, तो आप नीपेन की तरफ में जा ही रहे हैं, या नीपेन होगा तो आप नहीं कर पाएंगे. तो हम लोग क्या कहते हैं, शुरुआत में जब प्रोग्राम में ज्वाइन करता हम कहते हैं कि भाई कपाल भाती जो है अभी नहीं करना, 6 महीने बाद करना. पहले क्या करो, एक्सेलेशन को कंट्रोल में लेके आ जाओ, लंबा कर दो. एक बार एक्सेलेशन कंट्रोल में आ गया तो आपका वात दोष चला जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी. इसके बाद आप कुछ भी, है ना, कोई चीज वीक है उसको आप ज्यादा झटकेंगे तो ज्यादा दर्द होगा ना. तो हम कपाल भाती में एक्सेल ज्यादा फास्ट करते हैं, एक्सेल पे कंट्रोल नहीं है और वो फास्ट करेंगे तो आपकी बीमारी बढ़ जाएगी और वो बीमारी अलग अलग लेवल पे जाएगी, माइंड तक जाएगी. तो सिंपल टर्म्स में जैसे मैंने बताया, अगर वो आप एक्सपेरिमेंट करें और वो नहीं हो पा रहा, इसका मतलब आपका वो पक्ष कमजोर है ही. तो ऐसे करके मैं और भी बहुत सारी बातें बता सकता हूं, ये एक्सपेरिमेंट करो, वो एक्सपेरिमेंट करो, बट देखिए कितना भी ज्ञान झाड़ लीजिए, गूगल सारा दिमाग में भर लो, आपको आराम मिल जाएगा? नहीं मिलेगा, है ना. इतने ज्ञानी तो हो गए सब, बीमारी बढ़ रही है, कम तो हो नहीं रही. तो ज्ञान से बीमारी नहीं ठीक होती. जो चीज कमजोर हो गई है, जो चीज वीक हो गई है आपके अंदर, उसको ठीक करेंगे तो बीमारी ठीक हो जाएगी. हाँ जी, नेक्स्ट. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम प्रेरणा मैम अबाउट HLA-B27+ एंकी लूजिंग स्पॉन्डिलाइटिस. ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की बात कर, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्या ठीक होता, वैसे होता क्या है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, होता क्या है, इसको मैंने आपको एक एग्जांपल लेके भी बताया है ना. खड़े हो जाए और किसी को धक्का देने बोले, अगर आप ज्यादा जोर लगाना पड़ता आपको गिराने में तो आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, अगर आप हल्के धक्के में ही गिर जाते हैं तो आपकी इम्यूनिटी वीक है. अब जरा मैं इसको दूसरे तरीके से समझाऊं, ठीक है. इसको कैसे समझाऊं कि आपने कुछ खाया और बॉडी का एक रिस्पॉन्स हुआ. बॉडी का रिस्पॉन्स 2 तरीके से होता है, उस खाने को पचाने के लिए, या फिर कोई पैथोजन घुस गया, कोई वायरस घुस गया, कोई बैक्टीरिया घुस गया तो उसको मारने के लिए. 2 तरीके से होता, एक प्रोटेक्टिव है, एक मेटाबॉलिक है.
प्रोटेक्टिव की बात करें, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर में हम प्रोटेक्टिव की बात करते हैं। जब आपने बॉडी का रिस्पॉन्स कमजोर कर दिया दवाई खाके, एनवायरमेंट को खराब करके, फूड को चेंज करके, जब आपने बॉडी का रिस्पॉन्स कमजोर कर दिया और क्या करने लग गए कि कोई भी वायरस पैथोजन अंदर घुसता है, आपने एंटीबायोटिक खाना शुरू कर दिया। एक छोटे से बच्चे को भी अगर सर्दी जुकाम हो जाता है जिसमें कि एंटीबायोटिक कोई काम नहीं करती, तब भी डॉक्टर एंटीबायोटिक देता है कि नहीं देता? एंटीबायोटिक देता है। थोड़ी सी चोट लग गई आप एंटीबायोटिक खाने लग जाते हो, जरा सा बुखार आया, आजकल लोग घर में रखते हैं, घर में खाने लग जाते हैं। तो एंटीबायोटिक जब भी आप देते हैं उससे आपका बॉडी का रिस्पॉन्स खराब हो जाता है, क्योंकि शरीर को आप उस बीमारी से लड़ने के लिए मौका नहीं दे रहे, आपने उसको हाथ पांव बांध दिए। तो एंटीबायोटिक लेना या फिर कोई भी दवाई लेना जिससे कि बॉडी का रिस्पॉन्स खराब हो, उससे बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स खराब होगा और कुछ समय बाद में आपका शरीर कंफ्यूज हो जाएगा और कुछ भी डालोगे उसको वो रिस्क की तरह देखेगा। जैसे एक और एग्जांपल देता हूं जो बहुत लोगों को होता है, और वो उनको खून पतला करने की कोई दवाई दी जाती है। आपको मालूम है हार्ट अटैक हार्ट ब्लॉक से नहीं होता है, वो ब्लड क्लॉट से होता है। 95% ब्लॉक हो गया, तो एक महीने पहले 95% नहीं था क्या? सालों साल लग जाते हैं यहां तक आने में, तो एक महीने पहले क्यों नहीं हुआ? नहीं, ब्लड क्लॉटिंग से हार्ट अटैक होता। तो हार्ट अटैक ब्लड क्लॉटिंग से होगा, ब्लड क्लॉट करने का मतलब उसको गाढ़ा होना पड़ेगा। गाढ़ा होना आपको बचाने के लिए होता है, अगर गाढ़ा नहीं हुआ तो आपको एक ब्लीडिंग, एक कट से ही सारा ब्लड निकल जाएगा। यानी ये बचाने का तरीका है शरीर को। अब वो अंदर ही गाढ़ा कर रहा है, इसका मतलब आपने कुछ ऐसी चीज डाली जिससे रिस्क आ रहा है अंदर। तो अगर आप लगातार दवाइयां डालते जाओगे, केमिकल डालते जाओगे अपने शरीर में, आजकल तो आपके दूध में भी केमिकल्स ही आते हैं ना, हार्मोन आता है, एंटीबायोटिक आता है, सब कुछ आता है अंदर, तो आपको अलग से खाने की भी जरूरत नहीं। आप दूध पियो, चाय पियो, तो भी हो जाएंगे आपको प्रॉब्लम, है ना। अच्छे से अच्छा भोजन करें तो भी हो जाएगा प्रॉब्लम आपको। तो अंदर तो रिस्क है, तो अंदर ब्लड ठीक कर रहा है बचाने के लिए अपने आपको, मगर वो आपके लिए नुकसान है। इसको क्या कहते हैं? अरे ये तो ऑटोइम्यून डिसऑर्डर हो गया, इम्यूनिटी अपने को ही अटैक कर रही है, ऐसा मानते हैं। वो अपने को अटैक नहीं कर रही, वो हमेशा रिस्क को अटैक करती है, मगर आपने रिस्क क्यों बढ़ाया इतना अंदर, ये बताइए। क्योंकि आपके बॉडी में अगर रिस्क को कम करने के लिए कॉर्टिसोल बनाना चाहेगा शरीर, तो वो कैसे बनाएगा? कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड से। लेकिन कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड बढ़ेगा, तो आप उसको कम कर दो, आप शरीर को काम ही नहीं करने देते। हर चीज को खतरा मान के, हर चीज में डराया जा रहा है ये हो जाएगा। अरे इतना भी डर डर के लोग वैसे ही मरे जा रहे हैं टाइम से पहले, इससे बढ़िया ना डरे, मरना ही तो है सबको, अल्टीमेटली मरना ही तो, एकमात्र सत्य है जीवन का, बाकी सब कुछ में डाउट कर सकते हो, इतना क्यों डर रहे? डरा डरा के आप जो गोली खा रहे हो वही खत्म कर देगा आपको। किसी का धंधे के लिए आप गोली खा रहे हो, अपने आप को खत्म कर रहे हो, ये तो अच्छी बात नहीं, ये तो कोई समझदारी नहीं। आपकी मौत पे किसी का धंधा हो भाई, ठीक है धंधा तो गलत नहीं, बिजनेस गलत नहीं, मगर किसी का नुकसान करके गलत है। तो ये आपको समझना पड़ेगा, जो आपने दवाइयां खाई उससे आपका इम्यूनिटी कंफ्यूज हो गया और इतना रिस्क बढ़ गया कि वो अपना अपने आप को बचाना ही चाह रहा है किसी ना किसी तरीके से। तो आप इसे कहते हैं ऑटोइम्यून डिसऑर्डर। जैसे कि सबसे समझदार तो यहां पे सबसे ज्ञानी यही लोग हैं, शरीर तो कोई ज्ञानी नहीं है, बॉडी को मालूम ही नहीं है इसको कैसे जीना है। लाखों सालों से शरीर ने अपने आप को नहीं बिगाड़ा ना, कोई बीमारी नहीं थी 100 साल पहले किसी को, लाखों सालों से है ना मानव शरीर, इसको कोई बीमारी नहीं, बीमारी तो 50-100 साल में हो रही है पीछे। यानी इतना भी ज्ञान क्या कि इंसान के शरीर को ठीक छोड़े ही ना बिल्कुल, ऐसा कौन सा ज्ञान? और उसको भी साइंस का नाम देते हैं, उसको भी साइंस का नाम देते हैं, अपने शरीर को बिगाड़ने को साइंस का नाम देते हैं। वापस से आप फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए हो, दोबारा से सोचिए, आप गड़बड़ कर रहे हैं। क्या ऑटोइम्यून डिसऑर्डर ठीक होगा? 100% ठीक होगा, 100% ठीक होगा। हमारे पास में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जहां पे प्लेटलेट लेवल खराब थे, कम थे, ज्यादा थे, वो बैलेंस में आ गए।
ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हमेशा नहीं होता, जो आप टेस्ट कराते हैं ना वो एक इंस्टेंस में कराते हैं, आपके बॉडी के पैरामीटर्स हमेशा बदलते रहते हैं। आज अभी ग्लूकोज लेवल है आपका, एक घंटे बाद सेम रहेगा क्या? 10 मिनट बाद आपका ब्लड प्रेशर भी सेम नहीं रहता। आपके ब्लड के कंपोनेंट्स हर मिनट बदल जाते हैं। तो जो आप टेस्ट करवा रहे हो वो तो एक मोमेंट का टेस्ट था, एक समय का था, उसके बाद से हो सकता है आपका ठीक हो गया हो। तो आपका शरीर डायनेमिक है, स्टैटिक, मोनो लीनियर, जिसे कहते हैं लीनियर मैथमेटिक्स से इसको कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, गड़बड़ कर रहे हैं, बहुत गलत कर रहे हैं, सारी मानवता को हम बीमार कर रहे हैं इस वजह से। तो क्या ऑटोइम्यून डिसऑर्डर ठीक होगा? 100% ठीक होगा, बिल्कुल ठीक होगा 100%। तो जिस दिन आपकी ये इम्यून स्ट्रेंथ, रिकवरी स्ट्रेंथ जिसे मैं कह रहा हूं, आप इसे सीधा कोरिलेट कर सकते, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था आपको कि खड़े होके किसी को धक्का देने बोले, आप कुंभक कीजिए कुछ समय और अपने आप को मेजर कीजिए कि कितना देर आप सह सकते हो, आप देखोगे आप ज्यादा झेल पाओगे। एक थ्रेशोल्ड आने के बाद में आप अपना टेस्ट भी करा के देख लोगे तो आपको पता चलेगा कि नहीं, ये कोई ऑटोइम्यून डिसऑर्डर नहीं है। तो सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, इसमें लूप होल्स भी हो सकते हैं कि आपके दिमाग में कुछ और चल रहा हो क्योंकि आपने कुछ और पढ़ाई की हुई है, मगर प्रत्यक्ष प्रमाण कहते हैं ना, हाथ कंगन को आरसी क्या, तो जो आपके एक्सपीरियंस में है उस पर ज्यादा भरोसा करें, किसी नंबर पे थोड़ा कम भरोसा करें, और आप देखेंगे कि आप बावजूद इसके कि कुछ भी कोई क्या कह रहा है, आपके अगर वो एक्सपीरियंस में वो गड़बड़ी नहीं है तो आप बीमार हो ही नहीं। एक्चुअली आपका शरीर उसे ठीक कर देगा, एक दिन, दो दिन, एक हफ्ता, एक महीने में ठीक कर देगा। शरीर की के पास में ये केपेबिलिटी होती है, दवाई खा के हम उसे ठीक नहीं करने देते। ये काम अगर बंद कर दें, शरीर को स्ट्रेंथ दे दें, हार्ट का स्ट्रेंथ, ऑर्गन का स्ट्रेंथ दे दें, इम्यूनिटी बढ़ा दें, तो ये शरीर अपने आप को किसी भी बीमारी से निकाल सकते। नेक्स्ट, ओके, नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट द पार्टिसिपेंट्स हु हैव रेज्ड देयर हैंड्स, प्लीज आस्क योर क्वेश्चंस। आई हैव अनम्यूटेड यू। वन प्लस, आपने अपना हैंड रेज किया है, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ। एनीबडी एल्स फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स, इफ यू हैव अनम्यूटेड यू कैन आस्क योर क्वेश्चन। हेलो स्वामी जी। हेलो, हाँ जी स्वामी जी, आप सुन पा रहे हैं? हाँ जी, हाँ जी रचना जी, एक एक नाम बोल। हाँ मैं सुनीता बोल रही हूँ, सुनीता बोल रही हूँ। मेरे को थोड़े दिन पहले नी में थोड़ा सा, जो सेंटर में तो नहीं, साइड में, राइट साइड में थोड़ा जर्क आया था टांग में, उसके बाद से मेरे को एक पॉइंट पर पेन था, तो मैंने फिजियोथेरेपी लिया। पेन तो इतना, अब मतलब वो फिजियोथेरेपी 1 मंथ करीब लिया था मैंने, पर अभी वो पेन जो है मेरे को चलने फिरने में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, मतलब मुझे थोड़ा नीचे को जाता है, ऊपर को आता है, तो इसलिए मैं आपसे पूछ रही थी। वो एक चीज सभी के लिए जरूरी है कि जब भी ऐसा, जैसे कहते हैं ना कि थोड़ी सी मचक लग गई, ऐसा कभी खिंच जाता है ना, तो आपका नर्व खिंचता है बेसिकली। नस जब खिंचती है ना, अगर उसको छेड़े नहीं तो ठीक हो जाती है। अच्छा। अगर उसको छेड़ते रहे तो वो ठीक नहीं होती है ना, क्योंकि आप छेड़ रहे हैं यानी इसको वापस से खींच रहे हैं। उसको खींचने की जरूरत की बजाय उसको रेस्ट देने की जरूरत होती है। अगर आप उसको रेस्ट दे दें 15-20 दिन तो वैसे ही ठीक हो जाती है। जैसे कभी कभी क्या होता है, आपके सोते हुए पे ऐसे कंधे में, कंधे के पीछे की तरफ, रीढ़ की हड्डी की तरफ, इस तरफ में नस चढ़ जाती है। आप उसे जितना झटका देंगे वो उतना बढ़ता जाता है, हाथ के, हाथ तक, उंगलियों तक पहुंच जाता है। अगर उसे बिल्कुल झटका ना दे, उसको इग्नोर करने की कोशिश करें, उसको ज्यादा खिंचाव ना आए इस तरीके से देखें, तो आप देखेंगे 1 हफ्ते 2 हफ्ते, ज्यादा से ज्यादा 3 हफ्ते में वो चीज अपने आप ही सॉल्व हो जाती है। तो पहली बात, नस खींचने पे ज्यादा एक्टिविटी जो है उसका नुकसान ही करती है, उसको कोई फायदा नहीं करती, एक चीज ये। दूसरी चीज ये कि घुटने, और घुटने का इशू जो इतना ज्यादा आ रहा है, उसका एक और रीजन, एक और कारण मैं बताता हूं, ठीक है ना, इसको जरा ध्यान से समझिए, आप लोग सब समझ पाए। अच्छा एक बात बताइए, जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं, शायद इसकी पहली, इसकी पीछे की जनरेशन या उसके एक पहले, आपके
कह लीजिए आपके पिता, नहीं तो पिता के पिता, उस टाइम पे ये चाय हम कितना पीते थे, गांव में तो चाय होती नहीं, चाय नहीं पीते थे, और आज के टाइम पे हम 3-4-5 कप चाय पी लेते हैं पूरे दिन में। क्या वो गलत है? नहीं, वो थोड़ा सपोर्ट करता है ऐसा हमें लगता है। क्यों सपोर्ट करता है? क्योंकि थोड़ा सा बस्ट ऑफ एनर्जी देता है हमको, थोड़ी सी वो तरोताजा कर देता है, एनर्जी देता है, तो हमको लगता है कि वो अच्छी बात है, क्योंकि हम जनरेट नहीं कर पा रहे उतनी एनर्जी। तो अगर हम जनरेट करने लग जाएं उतनी एनर्जी और ऐसे पे डिपेंडेंट ना रहें, ये चीजें जो भी नशे की चीज है ना, जो आपको थोड़ा सा बूस्ट देता है, कॉफी, चाय, सिगरेट हो गया या ऐसी चीज, वो आपके जॉइंट्स पे सबसे ज्यादा असर करता है। और वो क्यों करता है? क्योंकि वो उदान वायु होती है आपके शरीर की, यानी आप जो आपको उठा के रखती है, वो उसको हल्का सा किक देता, लेकिन वो किक देने के बाद जब वो गिरती है ना, तो ज्यादा गिर जाती है। तो अगर चाय पीनी है तो अपने शरीर को इतना सक्षम बना लीजिए कि वो गिरे नहीं ज्यादा आपकी एनर्जी, तब तो आप चाय पिए तो यू कैन एंजॉय, तो कोई प्रॉब्लम ज्यादा नहीं, उसके बाद भी यू हैव टू कंट्रोल इट, उसको कंट्रोल करना पड़े। लेकिन अगर आप कुछ अपनी एनर्जी को बूस्ट करने के लिए नहीं कर रहे, अपार्ट फ्रॉम ड्रिंकिंग टी और डूइंग व्हाटएवर, है ना, अगर आप अपने शरीर पे काम नहीं कर रहे हैं, तब वो धीरे धीरे आपको टोल, उसका टोल बॉडी पे, उसका नुकसान बॉडी पे दिखना शुरू हो जाएगा। तो आपके जॉइंट्स वीक होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि वो जॉइंट्स ही हैं जो थोड़े आराम में रहते हैं अगर आपका उदान पक्ष उठने का एनर्जी ज्यादा होती है, नहीं तो जॉइंट पर प्रॉब्लम आती है। जैसे कि जिनको वेट ज्यादा है उनके जॉइंट में ज्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो वेट के कारण लोड आ रहा है, मगर यहां तो एनर्जी के कारण लोड आ रहा है। तो एक तो चीज ये कि अगर आपको जीवन को एंजॉय करना है तो उसके लायक बनिए पहले, उसके बाद एंजॉय, केवल एंजॉय करना है उसके लायक नहीं है तो पर भी तो आपको नुकसान करेगा। ये हमारी सभ्यता, ये हमारे कल्चर का पार्ट है कि आप जिसके लायक नहीं है उस तरफ में ना देखें, ये हमारे कल्चर में कहा जाता है, जो कि बुद्धिमानी है। कुछ भी बोल देना या कुछ भी सोच लेना बुद्धिमानी नहीं होती। तो आप पहले लायक बन जाएं, उसके बाद आप चाय पिए, उसके बाद जहर भी पिए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर आप लायक नहीं है तो भोजन भी करेंगे ना तो वो भी नुकसान कर जाए। तो आपके अंदर वो उदान शक्ति अच्छी होनी चाहिए, और कुंभक करेंगे तो उदान शक्ति बढ़ेगी, उसके बाद आप कर सकते हैं। तो उदान शक्ति बढ़ने के कारण आप देखेंगे कि आपके जो जॉइंट्स होंगे वो फ्लेक्सिबल भी होते हैं, उनमें स्ट्रेंथ आती है, उनका डिटॉक्स भी होता है, टॉक्सिन्स भी निकलते हैं वहां से, और आगे के लिए भी थोड़ा बचाव होता है, ये आप इंश्योर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये इंश्योर करना है तो आपको कुंभक करना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं कर सकते। तो थोड़ा काम कीजिए और अच्छा जीवन जिए, ठीक है ना, किसी पर डिपेंडेंट नहीं रहना, ये चीज आप पकड़ लीजिए, जब तक जिएंगे किसी पर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। उसके लिए आपको अपने शरीर पे काम करना ही पड़ेगा, बीमार नहीं होना पड़ेगा, बीमारी ठीक करनी पड़ेगी अपनी, अपने शरीर पे काम, तो अपनी शक्ति बना के रखिए, जब तक जिए बिल्कुल डिपेंडेंट ना रहे किसी के ऊपर, खुशी से जिए और खूब खूब सारा काम करें। मैंने कुछ चीजें एक्सप्लेन कर दी हैं, कुछ चीजें एक्सप्लेन कर दी हैं, एक एक चीज को करूंगा तो फिर फायदा कुछ नहीं होना, देखो कितना भी बोलूंगा फायदा कुछ। ठीक है, थैंक यू सो मच। अभी एक और जागृति बोल रहे थे, नहीं नहीं एक मेल थे कोई जो इनके साथ में ही बोल रहे थे ना, कौन कौन थे? अच्छा, अपॉइंटमेंट फॉर MRI, शुड आई गो फॉर द MRI और स्टार्ट कुंभक? See, I'll not tell you what you do in your life regarding MRI, regarding doctor's appointment, regarding physiotherapy. ये मैं नहीं बोलने वाला, वो आपका choice है, वो आप पहले समझ लीजिए उससे फायदा क्या होना है। MRI से कितने लोग ठीक हो गए करवाने से, आप पहले समझ लीजिए, इस चीज को देख लीजिए, you do a little research in, you go online, see what is your condition and how people have come out of this condition by taking those kind of therapies. दूसरी चीज मैं आपको जो सबको यहाँ पे जो भी फिजियोथेरेपी ले रहे हैं उन सबको एक बात मैं बताना चाहूंगा, जो आप बिल्कुल इमीडिएटली यू विल बी एबल टू कोरिलेट,
फिजियोथेरेपी में आप जोर लगाते हैं या कोई मशीन जोर लगाती है या कोई इंसान जोर लगाता है? बोथ. तो whenever there is both, हर जगह पे नहीं होता. प्लीज अंडरस्टैंड इट. इन फिजियोथेरेपी when some tension is given on your particular area, there is always a external stress factor. कोई वेट होगा, कोई स्ट्रॉन्ग चीज होगी जिसके अगेंस्ट में आप काम करोगे, या आपको हीट दिया जाएगा, उस तरीके की चीज की जाएगी. यूजली मोस्ट ऑफ इट इज फ्रॉम आउटवर्ड. हमेशा बाहर से एक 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 जिसे कहते हैं ना, एक बैरियर रखा जाता है जिसके अगेंस्ट में आपको काम करना होता है. लेकिन वो ज्यादातर बैरियर जो है ना, बैरियर के थ्रू काम करवाना. और जैसे जैसे फिजियोथेरेपी आगे और उसके नए इंस्ट्रूमेंट्स आ रहे हैं, आप देखेंगे कि वो इंस्ट्रूमेंट्स में ज्यादातर इंस्ट्रूमेंट काम कर रहे हैं, आप काम नहीं कर रहे. ठीक है ना. एज वी आर गोइंग एड वी आर एडवांसिंग. सो जब आप कम काम कर रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट ज्यादा काम कर रहा है, तो फायदा तो इंस्ट्रूमेंट को होगा ना, आपको नहीं होगा इतना फायदा. तो हम क्या बोल रहे हैं, व्हाट वी आर सेइंग इज यू हैव सर्टन स्ट्रेंथ इन योर बॉडी. देयर आर 84 बेसिक स्ट्रेंथ फैक्टर्स इन योर बॉडी. 84 अलग अलग स्ट्रेंथ फैक्टर्स होते हैं आपके शरीर. वो कमजोर होने की वजह से कोई एक चीज काम नहीं करता, बट वो स्ट्रेंथ फैक्टर दो दे डू नॉट वर्क अलोन. जैसे मैंने बताया कि आपका जॉइंट घुटने का आपके लिवर के बगैर काम नहीं करता, मालूम है आपको इस बात. तो केवल जॉइंट पे काम करेंगे तो लिवर को तो ठीक नहीं कर रहे ना. रीजनरेशन तो आप नहीं कर पाओगे उस जगह पे, क्योंकि रीजनरेशन जो है केवल एक्टिविटी से नहीं होता. रीजनरेशन के लिए आपका मेटाबॉलिज्म ठीक होना चाहिए. तो मेटाबॉलिज्म ठीक करने के लिए आप क्या कर रहे हैं? कुछ कर नहीं रहे, क्योंकि ये लोकलाइज ट्रीटमेंट है. इस जॉइंट में प्रॉब्लम है, यहां पे कुछ काम कर दो. उस जॉइंट में प्रॉब्लम है वहां. अरे आपके सारे जॉइंट्स तो आपके ऑर्गन्स के साथ में जुड़ा हुआ है ना, तो उसको ठीक जब तक नहीं करेंगे तब तक वो प्रॉब्लम वहां पे ठीक नहीं होगा. सो मे बी इफ इट इज अ लोकलाइज्ड प्रॉब्लम यू विल गेट रिलीफ. ध्यान से सुनिए क्या बोल रहा हूं. फिजियोथेरेपी में अगर वो लोकल प्रॉब्लम है तो वो लोकल जगह पे काम करेंगे तो आपको रिलीफ मिल जाए. अगर वो प्रॉब्लम लोकल नहीं है, इट्स अ डीप प्रॉब्लम, वो और चीजों के साथ में जुड़ा हुआ है, तो आपको रिलीफ नहीं मिलेगा. राइट. ये सबको समझने की जरूरत है. यू मस्ट अंडरस्टैंड इट फर्स्ट, देन टेक अ डिसीजन कि भाई एमआरआई, व्हाट इज एमआरआई? इट विल स्कैन यू. भाई यहां पे डीजनरेशन है, यही तो बताएगा वो. एमआरआई इससे ज्यादा तो नहीं बताएगा ना. व्हाट एमआरआई विल रिवील? ओ यहां पे डीजनरेशन है. इज देयर अ ट्रीटमेंट फॉर रीजनरेशन? देयर इज नो ट्रीटमेंट फॉर रीजनरेशन. तो एमआरआई तो करा लीजिए, ना कराइए क्या, उसे क्या होने वाला है? What will happen? Regeneration will not happen. Your metabolism will not become fine. Your liver, heart and kidney strength will not go up. Because there is no mean. उसका तरीका ही नहीं मालूम. वो कहेंगे जी किडनी ट्रांसप्लांट करा लो, लिवर ट्रांसप्लांट करा लो, हार्ट ट्रांसप्लांट करा लो, ठीक तो कर नहीं सकते. So even if you go for all those fancy kind of a diagnostic things, कि आपको अंदर दिख जाएगा, आपके अंदर थोड़ा ये देखो, यहाँ पे हड्डी है, यहाँ पे ये, यहाँ थोड़ा अंदर दिख जाएगा, क्या फायदा होगा आपको? सो व्हाट आई एम सेइंग इज, इफ इट इज अ लोकलाइज्ड थिंग, देयर इज सम इंजरी, यू वांट टू सी कि अच्छा क्या, कहां पे इंजरी है, कहां पे हो गया, है भी कि नहीं है, यू वांट टू कंफर्म, दैट टाइम यू डू डायग्नोसिस. दोस काइंड ऑफ डायग्नोसिस करवा लीजिए, तसल्ली हो जाती है. उससे ज्यादा तो कुछ नहीं होता. उससे ज्यादा तो कुछ भी नहीं होता. वो करवाना है तो आपकी मर्जी, तसल्ली के लिए करवा लीजिए. बट ट्रीटमेंट, वेयर विल यू टेक द ट्रीटमेंट? So you must do a treatment for your body. ये आपको करना जरूरी है. Everything else is a support. Let me tell you, surgery is not a treatment. Surgery कोई treatment नहीं होता है. Because surgery will not improve the recovery factors of your body. It is a just a little management. एक जगह पे कुछ ज्यादा फसावट आ गई, problem आ गई, उस जगह को थोड़ा ठीक कर दो. That is surgery. Management, little management. एक जगह slip disc को ठीक कर दो, लेकिन दूसरी जगह हो जाएगा, तीसरी जगह हो जाएगा, फिर क्या करोगे? एक stent लगाए हार्ट में, दूसरा लग जाएगा, तीसरा लग जाएगा, हार्ट तो इंप्रूव कर ही नहीं रहे आप.
कहने का मतलब ये आपको सोचना चाहिए कि आपका शरीर है इसके स्ट्रेंथ फैक्टर्स आप इंप्रूव कर लें, अंदरूनी ऑर्गन का ये इंप्रूव करें, ये 100%। उसके बाद अगर आप एक्सरसाइज भी ज्यादा कर लेंगे ना तो हार्ट अटैक नहीं आएगा, नहीं तो ऑर्गन वीक है, एक्सरसाइज भी करोगे तो हार्ट अटैक होगा। यही हो रहा है ना, आई सी 19 years, 30 years, 35 years स्पोर्ट्स पीपल गेटिंग इनटू हार्ट अटैक। तो ये आंखें खोलिए, प्लीज अंडरस्टैंड दैट दिस इज व्हाट इट इज। कोई अगर लोकल प्रॉब्लम, कहीं चोट लग गई, इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा हो गया, उस टाइम पे आप थोड़ा लोकलाइज ट्रीटमेंट ले लेंगे, फिजियोथेरेपी ले लेंगे, इट विल हेल्प। लेकिन ओवरऑल अगर आप अपने शरीर को ठीक नहीं करेंगे तो यू नॉट गेट रिलीफ। हां जी, So basically, I have multiple problems, IBS, ankylosing spondylitis, and due to which posture is also now bad. Last three months, four months almost, I am on a complete fruit diet. Mm-hmm. Last almost 2 years, I have been not on medicines, nothing. I have not taken any medicines. I've tried all kind of pathies. Mm-hmm. Now, majorly, you said autoimmune disorder is something which doesn't work against the body, but here it destroys the cartilage. So how do you explain that? So, okay. Should I tell you your problem? How you can come out of it? Yes, please. I'd appreciate that. So, body doesn't work against itself, first of all. But you know, if you torture, if somebody tortures you a lot, you would want to die or not? You'll say, yes. Yes. So, if you reach to that point, don't you think that your body will also try to close down itself? So, yes, well, yes. Right? So, I have said, body, even if at that point of time when it wants to shut itself down, if you give it a little hope, if you correct the risk factors in the body, it will revive. It has that capability because it is designed to live. It is designed to live. The death factor is not against life. हम सोचते हैं मृत्यु जो है जीवन के विरुद्ध है, नहीं, इट्स अ कंक्लूजन ऑफ लाइफ, इट्स अ कंक्लूडिंग थिंग ऑफ लाइफ। सो अगर हम सोचेंगे कि मृत्यु जीवन के विरुद्ध है, ये जीवन के विरुद्ध नहीं है। सो हमारा भी इम्यूनिटी हमारे विरुद्ध नहीं होता, कभी भी नहीं होता। लेकिन अगर आप इसको कोई मौका ही नहीं दें तो ये क्या कहेगा कि ओके, आई डोंट थिंक आई एम देयर इन द राइट स्टेट और राइट place, so let me close down and we will revive it back some in another form. वो हमेशा इसी तरीके से बंद करेगा, मृत्यु भी इसी तरीके से बंद करती है। It doesn't kill you, it rewinds back. सारे senses आपके इकट्ठे होने शुरू होते हैं, outward नहीं move करते, inward move करने शुरू करते हैं, and that's how the progression or the going forward happens. Now IBS, very important. Your problem started when your Jatharagni started becoming weak. Irritable bowel syndrome. इसको समझते हैं। Jatharagni और Garhpatyagni is an umbrella under which every kind of metabolism happens in your body. So मैं आपको एक बात बताता हूँ। आपका digestion जो, your digestion is done not just by your body, but by some other cells, some bacteria, which is not of your body. So your body contains 3 times more bacteria than your body cells. आपके जो cells है ना, उससे 3 गुना ज्यादा bacteria होते हैं आपके शरीर में। तो अगर चुनाव करा लेंगे ना, election कराओगे, तो we can prove there is nothing called as human being. क्योंकि वो हमेशा जीतेंगे, bacteria जीत जाएंगे, ठीक है ना? तो ये बात समझ लिए। Now, if you imbalance this सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, इस रिलेशनशिप को अगर जैसे ही आप इंबैलेंस करेंगे, व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट यू विल सफर इज डाइजेस्टिव इश्यूज। नाउ हाउ वी आर डूइंग इट, एक सिंपल सी चीज समझ लीजिए। नाउ व्हेन यू पुट नेचुरल फूड, ऑर्गेनिक नेचुरल फूड इन योर बॉडी,
the bacteria are healthy and they do their work very, very happily. But the moment you put a chemical inside, they die. So whenever you eat a pill, they die. Whenever you take a vaccine, they die. Whenever you eat something which is not natural, processed, too much processed, and too many chemicals in it, inorganic thing, the bacteria die. So you need to replenish it very often. This used to happen in nature very easily when certain things used to ferment, and you also take that fermented inside your body. अभी तो आप सब कुछ निकाल देते हैं ना, तो कुछ चीज जो सड़ जाती थी वो ही बैक्टीरिया को रिप्लेनिश कर देती जब उसको साथ में आप खा लेते थे. Now slowly during the progression of civilization, we recognize it consciously that we need this. तो हमारे भोजन में, जो कि हमारा भोजन, जिसको दुनिया को हमने भोजन दिया, इंडिया क्रिएटेड रेसिपीज एंड गेव इट टू द वर्ल्ड. सारी दुनिया जो है यहां से सीख के गई, फिर कहते नहीं हमसे सीख के इंडिया में. तो हम लोग अचार बनाते थे, कंजी बनाते थे, एनीथिंग फर्मेंटेड. साउथ में बहुत फर्मेंटेड चीज इस्तेमाल करते थे खाने के अंदर. एटलीस्ट कई जगह पे साल में एक बार वो कहते हैं बासड़ा, यानी कि बासी ही खाना, तो वो रिप्लेनिश करने के लिए होता था. Now we are not replenishing it, rather every day we are destroying the whole bacteria. जैसे gut microbiome कहते हैं इसको, आजकल gut microbiota कहते हैं, नाम कुछ भी रख लीजिए मगर ठीक करना आना चाहिए. पहली बात, gut microbiota आप रोज खराब करेंगे, एक दिन ये replenish नहीं होगा तो आपको problem करेगा. Now ये gut microbiota आपका metabolism यानी आपके पाचन की पहली स्थिति को संभालता है. इसके कारण आपके लीवर पे भी असर आता है. लीवर जहां पे वीक हुआ, आप समझ लीजिए कि आपका पूरा डाइजेस्टिव जो प्रोसेस है उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी. और ये प्रॉब्लम जब आएगी तो कुछ लोगों को, डिपेंडिंग अपॉन देयर वीकनेस इन द बॉडी, सम पीपल हैव कफ प्रकृति, यानी शरीर के ऊपर के हिस्से में ज्यादा प्रॉब्लम आती है हमको. कई लोगों को मिडिल हिस्से में ज्यादा प्रॉब्लम आती है, पित्त प्रकृति. कई लोगों को नीचे के हिस्से में ज्यादा प्रॉब्लम आती है, वात प्रकृति. अगर आप पित्त प्रकृति के हैं तो आपके बीच के हिस्से में ज्यादा प्रॉब्लम आएगी, यानी कि आपके इंटेस्टाइन में प्रॉब्लम आएगा. इंटेस्टाइन में अगर रिप्लेनिशमेंट नहीं होता है तो इंटेस्टाइन बहुत जल्दी एक्सपोज होगा चीजों के लिए, एसिड के लिए या कोई भी तीखी चीज के लिए, एंड इट विल गिव अ शिवर. वो प्रॉब्लम क्रिएट कर, क्योंकि नसें एक्सपोज हो जाएंगी, वहां पर टिश्यू का पूरा हेल्दी ग्रोथ नहीं होगा. इसी को इरिटेबल बाउल सिंड्रोम कहते हैं. इसका इलाज क्या है? इसका कोई इलाज नहीं है. सब आप क्या, आपको जरा वो क्या कहते हैं, मतलब अंदर एंडोस्कोपी करके देखेंगे, अच्छा ये जगह खराब हुई, काट के निकाल दो. नहीं किया. करते हैं, मैं बता रहा हूँ. हाँ, नहीं, एंडोस्कोपी किया ना, कोलोनोस्कोपी किया ना, कुछ किया, बिकॉज आई हैव ऑलरेडी बीन अगेंस्ट ऑल ऑफ दैट. तो कैन यू कम आउट ऑफ IBS? बहुत आसान है कमिंग आउट ऑफ IBS, बहुत आसान है. यू कैन इजिली कम आउट. यू जस्ट हैव टू इंक्रीज योर मेटाबोलिक हीट इन द बॉडी. थोड़ा मेटाबोलिक हीट को बढ़ाएंगे, थोड़ा अपने कोलोन को शांति देंगे. तो हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं कि सुबह उठ के खाली पेट, आपको जब भी कुंभक कर रहा है कोई भी, सुबह उठ के खाली पेट थोड़ा घी लेना होता है. एक इलाज कई बीमारियों का. इट क्लेंजेस योर होल एलिमेंट्री कैनाल, इट डजंट गो इनसाइड योर बॉडी. ये कोलेस्ट्रॉल कम करेगा आपका, फैटी लीवर ठीक कर देगा. तो ऐसा कुछ चीज हम बताते हैं, सो दैट पीपल इनटू दैट काइंड ऑफ अ सिचुएशन स्टार्ट्स गेटिंग रिलीफ. स्लोली दे डू कुंभक, रिकवर द होल एस्पेक्ट ऑफ ऑर्गन स्ट्रेंथ एंड फंक्शन. कुंभक करें और साथ में थोड़ा सपोर्ट मिल जाए. वी ऑल्सो से कि आप कुछ और भी कर सकते हैं गट माइक्रोबायोम को रिप्लेनिश करने के लिए. वी डू स्मॉलर प्रोग्राम वेयर वी, एंड इन द प्रोग्राम इटसेल्फ वी टीच यू फूड कैसे होना चाहिए, क्या कर सकते हैं, हाउ यू कैन टेक अ लिटिल आयुर्वेदिक सपोर्ट. सो यू टेक अ लिटिल सपोर्ट. सी एवरी थिंग दैट यू टेक फ्रॉम आउटसाइड इज अ सपोर्ट, नॉट अ ट्रीटमेंट. आपको ये समझना पड़ेगा, केमिकल मेडिसिन इज नॉट अ ट्रीटमेंट, इट कैन बी अ सपोर्ट. आयुर्वेदिक मेडिसिन आर सपोर्ट, नॉट अ ट्रीटमेंट. Your body, if it gets the required help, it can recover. So your body always recovers. So बाकी सब support है. आप support लीजिए, natural support लीजिए, food का support ले लें, Ayurvedic herbs का support ले लें, रस औषधि का support ले लें,
और दूसरी चीजों का सपोर्ट करते हैं, लेकिन सेंस ऑफ रिकवरी तो आपका बॉडी ही बढ़ाएगा और उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। तो कुंभक कीजिए, बाकी सपोर्ट लीजिए, यू विल सी वेरी सून योर डाइजेस्टिव इश्यू। हमारे पास में बहुत टेस्टिमोनियल्स हैं, बहुत एग्जांपल हैं, जहां के ऐसे इश्यूज से लोग ऐसे निकल गए, फिर कहते हैं कि हमने आपका प्रोग्राम ज्वाइन किया, पहले ज्वाइन कर लेते तो और भी अच्छी लाइफ हो जाती, तो हमने ज्वाइन किया, हम निकल। व्हाट अबाउट एंकलाइजिंग स्मॉल पैकेट्स? अगेन ऑटोइम्यून डिसऑर्डर, आई हैव सेड ऑटोइम्यून डिसऑर्डर के बारे में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, हां यू कैन वॉच इट अगेन, विल शेयर द होल वीडियो इन द व्हाट्सएप ग्रुप, सो आप दोबारा से देखिए, आई हैव एक्सप्लेन अबाउट ऑटोइम्यून डिसऑर्डर, यू कैन कम आउट ऑफ ऑटोइम्यून डिसऑर्डर एंकलाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। ओके, थैंक यू। हेलो, वन लास्ट क्वेश्चन। हेलो, हाँ जी बोलिए सर। ये ना मेरा मुंह अंदर से सूखा रहता है, ड्राई सा रहता है हर टाइम, और जैसे जीभ ऐसे चलती रहेगी, उसकी वजह से दांत भी थोड़ा घिसने शुरू हो गए हैं, डॉक्टर बोल रहे हैं। मुंह अंदर से सूखा रहता है सारा। देखिए, मैं दो तीन तरीके से आपको बताता हूँ। पहली चीज, आपके आसपास में कभी आपने देखा फ्रेश वाटर बॉडी, ताल, तालाब, सरोवर, नदी, ऐसा कुछ है आसपास में? एक्चुअली सब सूख गए, भर दिए गए, सूख गए, आसपास में फ्रेश वाटर बॉडी है नहीं। जमीन के नीचे पानी कहाँ गया? जमीन के नीचे 50 फीट हुआ करता था, आजकल 5000 10000 फीट नीचे पानी है ही नहीं, यानी आप पानी के नजदीक नहीं है। एक्चुअली आपका शरीर जो है ना, वातावरण में भी आप देखें तो गर्मियां ज्यादा लंबी हो गई, ठंड बहुत कम हो गया, है ना। तो जब भी वाटर आपके एनवायरनमेंट में पानी की मात्रा कम हो जाती है, तो आपके शरीर में आपको क्या लगता है कि पानी की मात्रा कम होने की वजह से असर नहीं आएगा? असर आएगा, आपका शरीर डिहाइड्रेट होगा। अच्छा, मैं आपको एक और एग्जांपल कोरिलेट करता हूं, जरा अगर आपको समझ में आए, ध्यान से समझिए तो समझ भी सकते। आपके हार्ट का जो स्ट्रेंथ होता है ना, हार्ट का जो फंक्शन होता है ना, वो आपके शरीर में कितना पानी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। एक एग्जांपल बताता हूं मैं, इसको प्रूव करता हूं मैं। आपको मालूम है आपका मुंह सबसे ज्यादा कब सूखता है? सवेरे सवेरे सूखता, सुबह उठेंगे तब सूखेगा, सबसे ज्यादा मुंह सूखने का जो सूखा ही रहता है। अभी इस टाइम भी सूखता गया अंदर। हां जी, आपके बारे में नहीं बोल रहा मैं उन लोगों के बारे में बोल रहा हूँ जो हेल्दी है, जिनको नहीं होता ऐसा ड्राइनेस, लेकिन उनको भी अगर ड्राइनेस होना है तो उनको सुबह के टाइम पे होगा। और आपको मालूम है सबसे ज्यादा हार्ट अटैक कब होते हैं? वो भी सुबह के टाइम। यस, तो जब भी आपका शरीर डिहाइड्रेट होगा ना, तो आपको अपने दिल की धड़कन ना ज्यादा सुनाई देती है। जब शरीर में पानी की मात्रा कम हो जाती है, तो आपको ऐसा लगता है जैसे हार्ट पंपिंग कर रहा है। साउंड आएगा आपको, आपको एक्सपीरियंस में आएगा कि अरे ये तो थंपिंग कर रहा है। अच्छा, हम जब भी कोई केमिकल डालते हैं शरीर में, बॉडी डिहाइड्रेट होता है, क्या आपको मालूम है इस बात का? जब भी दवाई खाते हैं आपके शरीर का पानी निकलता है, क्योंकि वो शरीर जो फेंकेगा दवाई को, वो पानी में घोल के ही फेंकेगा। और इससे अगर ज्यादा फेंकने की कोशिश करेगा तो किडनी पर लोड आएगा, किडनी खराब हो रही है ना लोगों की, कितने डायलिसिस सेंटर बढ़ रहे हैं। तो ठीक है ना, तो कोर दोनों डॉट्स को ज्वाइन करने की कोशिश कीजिए, तब आपको पता चलेगा अच्छा इस वजह से हो रहा है। और मालूम है आपको ब्लड प्रेशर को ठीक दिखाने के लिए मशीन में क्या, कौन सी दवाई दी जाती है? लोगों को ब्लड प्रेशर को ठीक दिखाना है तो कौन सी दवाई दी जाएगी? इसे कहते हैं एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर, एस इनहिबिटर कहते हैं इसको। इसका नाम क्या है? लोसाकार, तोजा, रिपेस, कोएंस, लोसार्टन पोटेशियम, टेलमा, टेलमिसार्टन पोटेशियम, ये हर एक के साथ में, दवाई के साथ में जोड़ जोड़ के इसको दिया जाता है। ये करती क्या है? ये आपके शरीर में से पानी को कम कर देती है। एक तो डिहाइड्रेशन है आपके बॉडी में पानी की मात्रा कम है, और ऊपर से और दवाई खा के आप और डिहाइड्रेट कर दो बॉडी को। अगर लगातार आप दवाई खा रहे हैं, सर दवाई तो कोई नहीं खाती मैं। अगर नहीं नहीं आप नहीं खा रहे, मगर लोग तो खा रहे हैं ना, दर्द की दवाई खा रहे हैं, है ना, कोई ना कोई दर्द की दवाई, कोई ना कोई दूसरी इधर उधर, है ना, पैरासिटामोल खा लिया, ये खा लिया, वो खा लिया, वो चलता है लोगों का। तो आप लगातार डिहाइड्रेट कर रहे हैं। अगर आप इस वक्त बचे हुए हैं, तो ये मान के चलिए आपका शरीर इतना टॉर्चर होने के बाद भी बचा रखा है उसने। लेकिन जिनका डाइजेशन कमजोर, लिवर कमजोर है, जिनका लिवर कमजोर है, उनको असर ज्यादा आएगा ना इससे, उनको असर ज्यादा आएगा इससे।
तो जिनका भी लिवर कमजोर है उनको एकदम से असर आएगा इसका, और आपके साथ में आपके लिवर पे असर है। तो आप ये डिहाइड्रेशन आपको फील हो रहा है मुंह में, है ना, तो अब क्या करें? पानी रोकने की क्षमता आपके शरीर की अगर कमजोर हो गई तो उसको रोकना तो पड़ेगा, कुंभक रोकने का ही तो नाम है। लेकिन और भी बताता हूं, थोड़ा सपोर्ट ले लेंगे, थोड़ा आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखा दीजिए, उनसे सपोर्ट ले लीजिए, कोई है ना, एक सपोर्ट ले लीजिए। लेकिन शरीर उनने एसिडिटी बोली थी मगर उसका ट्रीटमेंट फिर भी नहीं। नहीं नहीं देखो वो अब देखो बात ऐसी है ना कि आप थोड़ा किसी और के पास, किसी और ज्यादा एक्सपीरियंस वाले के पास में जाइए, है ना, क्योंकि डॉक्टर भी एक पकड़ के आपको तो समझ में नहीं आएगा, चाहे वो एलोपैथी हो चाहे वो आयुर्वेद हो, है ना। किसी भी डॉक्टर के पास चले गए तो सबको उतना, क्योंकि आजकल आयुर्वेद में ना एलोपैथी के टर्म्स पढ़ाया जा रहा है, लेकिन फिर भी आयुर्वेद में कुछ अच्छे डॉक्टर हैं, आपको थोड़ा ढूंढना पड़ेगा, वो सपोर्ट ले लीजिए। लेकिन उसके अलावा क्या आपको लीवर को ठीक नहीं करना? जी? लीवर तो ठीक करना पड़ेगा ना, दवाई से तो ये ठीक नहीं, ये मतलब एक तरीके से सपोर्ट मिलेगा, पूरा ठीक तो नहीं होगा ना। हाँ जी, है ना। तो उसके लिए आपको अपने शरीर पे थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, काम कीजिए इसके ऊपर, कुंभक कीजिए, लीवर भी मजबूत होगा, बाकी चीजें भी मजबूत हो गई आपकी। देखो डिहाइड्रेशन होगा ना तो इतनी थकावट आएगी शरीर के अंदर कि कुछ कर किया नहीं जाएगा, लोड लगेगा, जीवन ही पूरा का पूरा भार लगेगा, तो वो आपको ठीक करना पड़ेगा, है ना। दवाई से आप कितना संभाल, कितना आप मैनेज कर लोगे, शरीर तो ठीक कर नहीं पाओगे आप दवाई से, थोड़ा बहुत भी आराम मिल गया तो भी प्रॉब्लम तो जाएगी नहीं ना, वो फिर आ जाएगी थोड़े टाइम बाद। तो इसको इसको जरूर कीजिए, थोड़ा समय दीजिए अपने आप को। सबसे पहले देखिए आपका शरीर, ये है तो परिवार है, ये है तो समाज है, ये है तो आपका काम है, धंधा है, ये है तभी सभी कुछ है, ये नहीं तो ना तो कोई परिवार ना तो कोई दुनिया। तो अगर आपको सबके लिए अच्छा काम करना है, परिवार के लिए सपोर्ट बनना है, उनके लिए रहना है, है ना, और उनके लिए जीना है अपने, और बाकी काम करना है और कुछ भी करना है, तो इसको आप जरा ध्यान दीजिए, इस पे इसको ठीक रखिए, फिर आपका परिवार भी ठीक रहेगा, फिर आपका सर एक मिनट एक और क्वेश्चन। मेरे जैसे हस्बैंड को तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, मैं ये प्रोग्राम आपका ज्वाइन करवा उनको, उनको अल्सर भी हो चुका है, जैसे किडनी में क्रिएटिनिन भी बढ़ा हुआ आता है, ब्लड प्रेशर तो रहता ही है दवाई लेके भी तो है जैसे। हाँ उनको देखिए उनका, अब मैं कैसे बोलूं, बार बार बोलने में भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि हम बहुत ही किसी के लिए कुछ बोल रहे हैं। देखिए वो इलाज जो भी करा रहे हैं उससे इलाज पॉसिबल नहीं है। आज तक आपने देख ले कितने साल हो गए होंगे उनको, मल्टीपल प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम तो ठीक नहीं हुई ना, तो उनके भी जरा सर पे जरा ठोकर मार के बोलो कि भैया दिमाग खोलो, जरा आंखें खोलो, बहुत हो गया, थोड़ा टाइम दो अपने ऊपर दो, है ना, हमारा रिलेशनशिप भी अच्छा होगा, परिवार में खुशियां आएंगी और ज्यादा काम कर पाएंगे जो भी काम कर रहे हैं, है ना, ज्यादा पैसा कमा पाएंगे, कब, जब ये ठीक होगा तभी ना। हाँ जी, अंदर से खुशी भी होगी तभी, जब ये ठीक होगा तभी ना। भाई नहीं तो क्या दवाई खा के किसी तरीके से समय काटना, आजकल तो वो भी हो गया ना, कैसे हैं बस टाइम कट रहा। अरे टाइम क्यों काट रहे हैं, जीना शुरू कीजिए और थोड़ा टाइम दीजिए इसको, थोड़ा समय गुजारें शरीर के साथ, इसको थोड़ा समय दें, उसके बाद देखिए आपका जीवन कैसे बदल जाता है, ठीक है ना। तो ये आंखें आज नहीं खोलोगे तो कब खोलोगे, जब आईसीयू के बेड पे आ जाएंगे तब, तब तो कोई जवाब, कोई तो इलाज ही नहीं होगा फिर। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं आप लोग समझदार हैं, आप लोग आंखें खोलिए, बस इतनी सी बात है। कुछ भी सोच रहे हैं, कुछ भी आपको जो समझा रहे हैं ग्रीक और रोमन शब्द में कुछ भी बोल रहा है, आपको लग रहा अरे वाह ऐसा नहीं होता, आप लोग दुनिया में सबसे समझदार इंसान हैं, भारतीय हैं, आपको केवल आंख खोलने की जरूरत है, आपको सब मालूम ही है, उसके बाद सही डिसीजन लीजिए। वेबिनार में आने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, है ना, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग दिस वेबिनार, वी वॉन्ट टू हेल्प यू, लेट अस हेल्प यू, आपकी हम मदद करना चाहते हैं, तो आपको अलाउ करना पड़ेगा, सो यू विल हैव टू टेक दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डिसीजन।
आपका जीवन सुखमय हो, हेल्दी हो, आपका फ्यूचर बहुत प्रसन्नता पूर्वक और वैभवशाली हो, इसी मनोकामना के साथ में। थैंक यू वंस अगेन सर। थैंक यू सो मच टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स फॉर जॉइनिंग द वेबिनार। Any questions that have been left behind, you can please write in the WhatsApp group, so webinar group, and we will answer it shortly. Thank you so much. Good night. Stay well. Stay happy. Namaskar.